بسم الله الرحمن الرحيم مسجد دار السلام تورنتو كندا ويدنسدي افتر عشاء صلاة 30 September 2009 اختلاف ان عقائد started during the period of تابعين Hijazi School of Thought and Iraqi School of Thought. How people got divided in Aqaid. In one side three groups and on the other side four groups are on the right path. The groups like Khawarij, Shia, Mutazila, Mujassasa, Musabbiha, Zafari, Zaidi, Asari, Maturi, Salafi, etc. are explained in this bayan. The bayan is presented by Hazrat Maulana Mufti Saeed Ahmed Palanpuri Shahib Damat Barakatuhu. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله مولانا बुजुर्गों और भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं, अल्लाह ने जो दीन नाजिल फरमाया है उसके दो हिस्से हैं, एक अकाइद और एक आमाल। आम तौर पर अकाइद को दीन कहते हैं और आमाल को शरीयत कहते हैं। इन दो चीजों में बहुत बड़ा बुनियादी फर्क है। वो बुनियादी फर्क ये है कि अकाइद, दीन बमाना अकाइद, आदम अलैहि सलातो वसलाम से लेकर खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक एक रहा है। बस एक रहा है तो आपके बाद कयामत तक दीन एक रहना चाहिए। और गुज़िश्ता नबियों के जमाने में लोगों ने दीन में इख्तिलाफ किया और इख्तिलाफ करते करते अंबिया जो दीन लाए थे उस दीन से कंप्लीटली हट गए। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद भी अकाइद में इख्तिलाफ पैदा होगा, लेकिन उम्मत कंप्लीटली
دین سے ہٹ جائے ایسا نہیں ہوگا. قیامت تک ہمیشہ ایسا طائفہ امت کا موجود رہے گا جو دین حق پر برقرار رہے گا, ان کی مخالفت کرنے والے خواہ کتنی بھی مخالفت کریں ان کو کوئی ضرر نہیں پہنچا سکیں گے. یہ مضمون حدیث میں آیا ہے, لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا یضرهم من خذلهم. اس حدیث میں یہ مضمون ہے جو میں نے بیان کیا. پچھلی امتوں میں اور اس امت میں یہ فرق ہے کہ پچھلی امتیں بھی انبیاء جو دین لے کر آئے تھے, جو عقائد لے کر آئے تھے, ان عقائد سے امتیں ہٹی اور کمپلیٹلی ہٹ گئی. کوئی ایک گروہ بھی صحیح عقائد پر باقی نہیں رہا. تو پھر اللہ تعالیٰ دوسرا نبی مبعوث فرماتے تھے, لیکن چونکہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں, آخری نبی ہیں, اب اگر تمام امت, تمام انسان عقائد حقہ سے, دین حق سے ہٹ جائے تو دنیا میں اندھیرا چھا جائے گا. پھر روشنی دکھانے کے لیے کوئی نبی تو آنے والا نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا یہ انتظام کیا ہے کہ حضور کے بعد بھی عقائد میں اختلاف ہوگا, لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ پوری امت غلط عقائد پر چلی گئی. ہمیشہ قیامت تک ایک جماعت صحیح عقائد پر رہے گی. یہ حدیث میں مضمون ہے. اور شریعتوں کا حال مختلف ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر حضور تک نبیوں کی شریعتیں مختلف آئی ہیں. شریعت نام اعمال کا ہے, اعمال میں اختلاف رہا ہے. ایک نبی کی شریعت ہے, اس میں کچھ احکام تھے, دوسرے نبی کی شریعت نے وہ احکام منسوخ کیے, کچھ اور احکام آ گئے. بس نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد بھی احکام میں اختلاف ہوگا, لیکن یہ اختلاف نو پرابلم, کیونکہ یہ اختلاف تو شریعتوں میں رہا ہے. جب شریعتوں میں اختلاف رہا ہے تو حضور کی امت میں جو اعمال میں اختلاف ہوگا اس میں کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہے. یہ فرق سمجھنا ہے دین میں اور شریعت میں. اور دلیل میں نے بیان کر دی کہ عقائد میں اختلاف برداشت نہیں. کیوں؟ وہ آدم علیہ السلام سے لے کر آخری نبی تک دین ایک ہی رہا ہے, اور جو نبیوں کے دین سے ہٹے وہ کمپلیٹلی گمراہ ہو گئے. البتہ اس امت کا ایکسیپشن ہے کہ یہ کمپلیٹلی گمراہ نہیں ہوگی. دوسرا میں نے بتلایا کہ شریعتیں خود مختلف رہی ہیں. جب شریعتیں مختلف رہی ہیں تو حضور کی امت میں اعمال میں اختلاف ہو جائے تو یہ بھی کوئی اہم بات نہیں. یہ ایک بنیادی طور پر ایک بات یہ سمجھ لینے کی. دوسری بات, اس امت میں عقائد میں اختلاف, اس امت کا جو پہلا قافلہ تھا صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین, ان کے زمانے تک, صحابہ کے زمانے تک عقائد میں اختلاف نہیں ہوا. صحابہ کے بعد تابعین کے زمانے سے عقائد میں اختلاف شروع ہوا. کوئی ایک صحابی بھی ان عقائد سے نہیں ہٹا جن عقائد پر حضور امت کو چھوڑ کر گئے تھے. اور اعمال میں اختلاف صحابہ کے زمانے میں ہوا, اور نہ صرف صحابہ کے زمانے میں ہوا, ابھی حضور دنیا میں حیات سے تشریف فرماتے اور صحابہ میں اعمال میں اختلاف ہوا. مشہور واقعہ ہے کہ جنگ غزوہ احزاب کے بعد یہود کا ایک قبیلہ تھا بنو قریظہ, اس نے جنگ کے موقع پر غداری کی تھی. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہجرت کر کے مدینہ میں پہنچتے ہی مدینہ میں جو تین قومیں تھیں ان میں جو فیڈریشن قائم کیا تھا اس میں یہود بھی شامل تھے.
मदीना में तीन कौमें थी, मुसलमान थे, मुशरिकीन थे और यहूद थे। हुजूर ने वहां पहुंचते एक फेडरेशन कायम किया था, उसमें वो भी थे। उसमें ये एक मुआहदा ये था कि अगर बाहर से कोई दुश्मन हमला करे तो ये तीनों मिलकर उसका मुकाबला करेंगे। फिर ग़ज़वे अहज़ाब हुआ है सन 5 हिजरी में। सन 5 हिजरी आते आते मदीना में कोई मुशरिक नहीं रहा, सब मुसलमान हो गए, लेकिन यहूद थे। तो अहज़ाब में, अहज़ाब के माने हैं पार्टीज, जज़ीरतुल अरब की, पहले तो कुरैश, मक्का के कुरैश हमला करते थे, इस मरतबा सिर्फ कुरैश ने हमला नहीं किया, तमाम अहज़ाब ने, तमाम कबाइल ने, पार्टियां जमा होकर के हमला किया। बड़ा खतरनाक मौका था। उस मौके पर मदीना में मुशरिक तो रहे ही नहीं थे, मगर ये यहूद थे, इनकी ये जिम्मेदारी थी कि मुसलमानों के साथ मिलकर अहज़ाब का मुकाबला करते उस फेडरेशन के ताल्लुक से। मगर उन्होंने न सिर्फ ये कि जंग में वो शरीक नहीं हुए, चलो कोई हर्ज नहीं, उन्होंने मुशरिकीन के साथ साजबाज की और मुआहदे के खिलाफ वर्जी की। जब जंग अहज़ाब खत्म हो गई तो लश्कर घर लौटा, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी घर तशरीफ लाकर हथियार उतार करके नहाने के लिए कपड़े बदलने की तैयारी फरमा रहे थे और हजरत जिब्रील आए और उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, आपने हथियार उतार दिए, फरिश्तों ने कभी हथियार नहीं उतारे। तो हुजूर ने पूछा कि अल्लाह का क्या हुक्म है, तो हजरत जिब्रील ने यूं इशारा किया, चले गए। वो बनू कुरैज़ा की तरफ इशारा किया था जिन्होंने ग़ज़वे अहज़ाब में नक़्ज़े अहद किया था, उनका इशारा हुजूर समझ गए। चुनांचे हुजूर नहाने से पहले घर से बाहर मस्जिद नबी में आए और सहाबा को आकर ये हुक्म दिया कि फौरन तैयारी करो और बनू कुरैज़ा पर चढ़ाई करो और असर की नमाज वहां जाकर पढ़ो। ये जोहर के बाद का किस्सा है। चुनांचे सहाबा ने जरूरी सामान किया, फटाफट तैयार होकर के लश्कर रवाना हो गया बनू कुरैज़ा की तरफ। रास्ते में असर की नमाज का वक्त हो गया तो सहाबा में इख्तिलाफ हो गया। बाज ने कहा, हमें हुजूर ने ये हुक्म दिया है कि बनू कुरैज़ा में जाकर असर पढ़ो, लिहाजा हम वहीं असर पढ़ेंगे, रास्ते में नहीं पढ़ेंगे। दूसरे सहाबा ने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुक्म का मकसद ये था कि फटाफट पहुंचो, असर की नमाज कजा करो, ये मंशा नहीं था हुजूर का। उन्होंने कहा मंशा वंशा नहीं जानते। चुनांचे आधों ने रास्ते में रुककर असर की नमाज पढ़ी और आधों ने नहीं पढ़ी, वो भी रुके मगर असर नहीं पढ़ी। फिर आधों ने असर पढ़ी, फिर सब चले। आगे मगरिब का वक्त हो गया तो सबने मगरिब पढ़ी, क्योंकि मगरिब के बारे में हुजूर ने कुछ नहीं फरमाया था। फिर ईशा के वक्त बनू कुरैज़ा पर लश्कर पहुंचा, वहां जाकर जिन्होंने असर नहीं पढ़ी थी उन्होंने वहां असर पढ़ी और फिर सबने ईशा पढ़ी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आज तशरीफ नहीं लाए। दूसरे दिन सुबह में हुजूर अपने लश्कर के साथ तशरीफ लाए तो जब यहां पहुंचे तो हुजूर से ये वाकया जिक्र किया गया है कि या रसूलल्लाह, कल जो आपने फरमाया था उस पर इख्तिलाफ हो गया, कुछ लोगों ने असल रास्ते में पढ़ी, कुछ लोगों ने नहीं पढ़ी, यहां आकर पढ़ी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दोनों जमातों से कुछ नहीं कहा, न इनसे कुछ कहा न इनसे कुछ कहा। इनसे ये नहीं कहा कि तुमने मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी क्यों की, मैं रास्ते में असर क्यों पड़ी, इनसे कुछ नहीं कहा। और इनसे ने ये फरमाया कि तुमने मेरे हुक्म की मकसद क्यों नहीं समझा, नमाज असर की क्यों कजा की, इनसे भी कुछ नहीं फरमाया, इनसे भी कुछ नहीं फरमाया। इसलिए कि जो कुछ होना था वो वाकया कल गुजिश्ता का है, जो गुजर चुका। आगे वाकया होना होता तो वजाहत होती, लेकिन आगे तो होना नहीं होता, वाकया कल गुजिश्ता, यस्टरडे का वाकया। इस हदीस से क्या मालूम हुआ
कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जमाने में सहाबा में अहकाम में इख्तिलाफ हुआ है और हुजूर ने न इनसे कुछ कहा न इनसे कुछ कहा। अलबत्ता ऐसा इख्तिलाफ जो बदीही तौर पर गलत हो उसका मुदावा किया गया है। मसलन जब रोजों की आयत नाजिल हुई कि जब तक सियाह तागे से सफेद तागा जुदा न हो वहां तक खा सकते हो, तो एक सहाबी ने अपने तकिए के नीचे एक काली एकाल और एक सफेद एकाल रख ली। ये काल जो अरब काला काला सांप लपेटते हैं सर पर, अरब वो काला काला सांप लपेटते हैं वो एकाल है, और एकाल के माने हैं ऊंट के पैर बांधने की रस्सी। तो पहले जब बद्दू ऊंट चराने जाते थे तो ये रस्सी पैर में बांधते थे, शाम को जब ऊंट को वापस लाना है तो खोल करके सर पे लपेट देते थे। तो अब वो फैशन हो गए, बादशाह सलामत भी बांधते। ये ऐसा ही है जैसे हिंदुस्तान में एक वायसराय आए, उनका इत्तिफाक से एक तरफ का होंठ कटा हुआ था तो उन्होंने बैलेंस करने के लिए दूसरी तरफ से भी उतनी मूछ मुंडा दी और बीच में इतनी मूछ रखी, तो हिंदुस्तान में यह फैशन चल पड़ा। सुबह वो हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए और उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, काला धागा और सफेद धागा तो बहुत देर तक तो जुदा नहीं होते, अलग अलग नहीं मालूम होते। वो शहरी खाकर तकिया उठाकर देखते थे कि दोनों एक काल काला और सफेद अलग अलग मालूम होते हैं, नहीं होते थे, बिखाते थे। थोड़ी देर के बाद में फिर तकिया उठाकर देखते थे, फिर अलग अलग नहीं मालूम होता। घर के अंदर तकिए के नीचे अंधेरा होगा तो कहां से अलग अलग मालूम। तो कुरान करीम की आयत नाजिल हुई मिनल फज्र, ये मिनल फज्र पहले नाजिल नहीं हुआ था, अब मिनल फज्र नाजिल करके क्लियर कर दिया कि काला धागा और सफेद धागा सुबह सादिक और रात की सियाही मुराद है, दो एकाल मुराद नहीं। तो ऐसा कोई समझने में गलती करता था उसकी इस्लाह तो की जाती थी, लेकिन ऐसा पॉइंट कि ये मतलब भी हो सकता है और ये मतलब भी हो सकता है, जैसा ये वाकये में कि हर एक बनू कुरैज़ा में जाकर असर पड़े, ये दो मकसद हो सकते हैं। फटाफट पहुंचना भी मतलब मकसद हो सकता है और ये भी बज़ाहिर मकसद ही है कि रास्ते में असर नहीं वहीं पड़नी। तो ऐसा इख्तिलाफ हुजूर की हयात में सहाबा में हुआ है और हुजूर ने कुछ नहीं फरमाया है। कोई बड़ी ही बात गलत हो जाए तो उसके लिए तो कुरान वजाहत करता था, हदीसें वजाहत करती थी, लेकिन ऐसा इख्तिलाफ के जो ये मतलब भी हो सकता है और ये मतलब भी हो सकता है, ऐसा इख्तिलाफ हुआ है। लेकिन अकाइद में इख्तिलाफ नहीं हुआ। अकाइद में इख्तिलाफ ताबईन के जमाने से शुरू हुआ। ये दूसरा मजमून है, इसको जहन में रखना चाहिए। तीसरा मजमून समझो, ये जो है सहाबा ताबीन और तबे ताबीन, ये जमाने के तूल में भी हैं और चौड़ाई में भी हैं। जमाने की लंबाई में वो तो हर एक समझता है कि सहाबा का दौर वो खत्म हो गया तो ताबीन का दौर, वो खत्म हो गया तो तबे ताबीन का दौर, नहीं जमाने की चौड़ाई में भी ये तीनों दौर साथ साथ चलते हैं। क्यों सहाबी किसे कहते हैं? जिसने हालत ईमान में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जियारत की और ईमान ही पर उनकी वफात हो गई, ये सहाबी है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जमाने में तो सारा जजीरतुल अरब में इस्लाम फैल गया था, तो जितने मुसलमान हुए थे उन्होंने हुजूर की जियारत थोड़ी की, सब मुसलमानों ने हुजूर की जियारत नहीं की थी। पूरे जजीरतुल अरब में इस्लाम फैला हुआ है, जिसकी किस्मत में ये सआदत थी उसने हुजूर को जियारत हुजूर की हुई।
फिर मदीना से कोई सहाबी मिसाल के तौर पर सफर करते हुए किसी कबीले से गुजरे, या जकातें वगैरह वसूल करने के लिए गए, या गवर्नर बनकर गए, तो वहां के मुसलमानों ने सहाबी को देखा तो अब ये ताबी हो गए। ये भी हुजूर के जमाने में मौजूद है, मगर हुजूर की जियारत नहीं हो सकी, उन्होंने सहाबी की जियारत की ईमान की हालत में, और ईमान ही पर वफात हुई थी, ताबीन। लेकिन हुजूर के जमाने में सारे मुसलमानों ने सहाबी को सहाबा को भी नहीं देखा था। बाद ऐसे भी थे जिन्होंने किसी सहाबी को जिंदगी भर नहीं देखा, बल्कि उन लोगों को देखा जिन्होंने सहाबी को देखा, यानी ताबीन को देखा, तब ताबीन हो गए। और फिर चौथा, ऐसे भी मुसलमान हो सकते थे कि उन्होंने किसी ताबी को भी नहीं देखा, तबे ताबीन को देखा, इनका कोई शुमार नहीं। जिन मुसलमानों ने तबे ताबीन को देखा, इनका कोई क्लास नहीं है। तीन ही क्लास हुजूर ने कायम किए, फरमाया खैरुन नास करनी सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम, बेहतरीन जमाना मेरा जमाना है, फिर वो जमाना है जो उनसे मुत्तसिल है। ये जो मुत्तसिल होना है लंबाई में भी और चौड़ाई में भी, फिर वो लोग हैं जो उनसे मुत्तसिल है, बस। लिहाजा सहाबा, ताबीन, तबे ताबीन, ये तीन खैरुल कुरून है। फिर आगे का जो चौथा कर्न है, उसके कोई क्लास कायम हुजूर ने नहीं किए। और असल जो मजमून जो मैंने समझाया कि जब सारे सहाबा मर चुके होंगे, वफात पा जाएंगे, तब ताबीन का दौर शुरू होगा, ये लंबाई में। और चौड़ाई में जिसने हुजूर की जियारत की वो सहाबा, जिसने सहाबी की जियारत की वो ताबीन, जिसने ताबीन की जियारत की वो तबे ताबीन, उससे आगे जो मुसलमान है उनका कोई क्लास नहीं। ये मजमून भी समझ के जहन में रखना चाहिए। तो मैंने अर्ज किया था कि सहाबा के जमाने में अकाइद में कोई इख्तिलाफ शुरू नहीं हो, ताबीन के जमाने से शुरू हो, और वो ताबीन साथ ही साथ, सहाबा के साथ ही साथ उनका जमाना भी चल रहा है। मगर एक सहाबी भी ऐसा नहीं है, तारीख ने ऐसा रिकॉर्ड नहीं किया कि जिसने जिन अकाइद पर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनको छोड़ा था उससे जरा भी हटे हों, ऐसा नहीं था। ये जो इख्तिलाफ अकाइद में शुरू हुआ वो ताबीन तबे ताबीन के जमाने से शुरू हुआ। उसके बाद एक मजमून और समझना चाहिए, वो मजमून ये है कि हदीस है कि यहूद के 71 फिरके हुए सब जहन्नम में, ईसाइयों के 72 फिरके हुए सब जहन्नम में, और मेरी उम्मत के 73 फिरके होंगे। इस हदीस के शुरू में हुजूर ने सीन इस्तेमाल किया है, 77 उम्मती, अनकरीब जो इख्तिलाफ होगा मेरी उम्मत में और 73 फिरके बनेंगे। इस सीन में इशारा है, आप हजरात अरबी नहीं समझते, सीन में इशारा है कि सहाबा के जमाने तक ये इख्तिलाफ नहीं होगा, उसके बाद ये इख्तिलाफ शुरू होगा। वजह क्या है? वजह है सहाबा हुजूर के शागिर्द थे, ताबीन सहाबा के शागिर्द थे, तबे ताबीन ताबीन के शागिर्द थे। जितना दूर जाएंगे इतना उस्ताद का असर कमजोर बढ़ता चला जाएगा। मोटी सी बात है, आप वहां सूरज निकलता है, पार्किंग में आप खड़े हैं, वहां जो धूप पड़ी है, पड़ रही है, और वहां आईना लेकर आप खड़े हों और मस्जिद के अंदर फोक से डाले हैं और यहां धूप आए, इस धूप में उस धूप में फर्क होगा, क्यों? वहां सूरज की धूप डायरेक्ट आ रही है, और वहां से जो आईना आप दिखाकर फोक से यहां डाल रहे हैं, ये बिलवास्ता आईने के वास्ते से आ रही है, दोनों में कमजोरी होगी। दूसरी मिसाल लो,
एक सूरज निकलता है तो वो अपनी रोशनी जमीन पर डायरेक्ट डालता है, दूसरी सूरत यह है कि सूरज चांद पर रोशनी डालता है फिर चांद जमीन पर रोशनी डालती है। देखो ये कमजोर हो जाएगी, जो चांद पर रोशनी सूरज ने डाली, फिर रात में चांद ने जमीन पर रोशनी डाली और दिन में सूरज ने डायरेक्ट रोशनी डाली, दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। इसी तरीके से मेरे भाइयों समझना चाहिए कि सहाबा की ये खसूसियत क्यों है, उनके मौलिम हुजूर थे। और फिर आगे कमजोरी क्यों आ गई, पहले उस्ताद से दूरी हो गई और पहले उस्ताद से जितनी दूरी होती चली जाएगी इतने ही फितने शुरू होते चले जाएंगे। आपको याद है कि हदीसों में कयामत के करीब में फितनों की बड़ी खबरें दी गई, वो क्यों, वो मुअल्लिम अव्वल उससे जमाना जितना दूर होता चला जाएगा इतने दिल सख्त होते चले जाएंगे और पहले मुअल्लिम के असरात कमजोर पड़ते चले जाएंगे। समझने की बात यह है कि ये जो हदीस है कि मेरी उम्मत के 73 फिरके होंगे उनमें से 72 जहन्नम में जाएंगे, एक फिरका जन्नत में जाएगा, ये हदीस मसाइल में जो इख्तिलाफात हुए हैं और फिरके हुए हैं उससे इस हदीस का ताल्लुक नहीं, क्योंकि मसाइल में इख्तिलाफ तो सहाबा के जमाने से शुरू हो गए। इस हदीस शरीफ का ताल्लुक अकाइद में जो इख्तिलाफात हुए और फिरके बने उससे इसका ताल्लुक। एक फिरका ये जन्नत में जाएगा, सहाबा ने पूछा वो कौन है, तो हुजूर ने फरमाया मा आना अलैहि व सहाबी, वो फिरका वो है जो मैं जिस पर हूं और मेरे सहाबा जिस पर हैं, यानी जिन अकाइद पर हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जिन अकाइद की तालीम दी है, और मैंने कहा था कि सहाबा में अकाइद में इख्तिलाफ नहीं हो, तमाम सहाबा जिन अकाइद पर थे इन अकाइद पर जो होगा वो जन्नत में जाएगा और इन अकाइद से जो हटेगा उसका हाल दूसरा होगा, वो 72 फिरकों में गया। ये मजमून भी जहन में एक तरफ कर डालो, उसके बाद अब फिर समझो उम्मत में सहाबा के जमाने से मसाइल में इख्तिलाफ चला आ रहा है। सबसे पहला जो उम्मत में डिवाइडेशन हुआ, उम्मत दो हिस्सों में बटी, एक हिजाजी मकतबे फिक्र स्कूल ऑफ थॉट और एक इराकी मकतबे फिक्र स्कूल ऑफ थॉट इराक का, सबसे पहले उम्मत में ये इख्तिलाफ हुआ। क्यों, हुजूर के बाद जो चार खलीफा आए उनमें से तीन खलीफा मदीना में रहे तो उलमा सब यहां इकट्ठा थे। फिर हजरत अली जब खलीफा बने तो खिलाफत लेकर कूफे में चले गए, इराक में चले गए, और वहां उससे पहले हजरत इब्ने मसूद को हजरत उमर भेज चुके थे तो वहां इनके शागिर्द, जब खलीफा वहां चला गया तो उलमा सब उधर चले गए। तो कुदरती तौर पर दो मकतबे फिक्र बन गए, एक हिजाजी मकतबे फिक्र जो तीन खलीफा और उस जमाने के जो उलमा थे उनके, और एक इराकी मकतबे फिक्र वहां जो हजरत इब्न मसूद और हजरत अली और उनके शागिर्द, वहां से एक मकतबे फिक्र चला, एक मकतबे फिक्र यहां से चला। सबसे पहले उम्मत में ये डिवाइडेशन हुआ, इससे पहले कोई इख्तिलाफ नहीं था, पूरी उम्मत एक थी। और जिसको कोई मसले की जरूरत पेश आती थी, जो भी आलिम मिलता था उसे मसला पूछते थे और वो मसला बताया उस पर अमल करते थे। लेकिन जब ये उम्मत दो मकतबे फिक्रों में तकसीम हुई तो अब आहिस्ता आहिस्ता ये होने लगा कि इस मकतबे फिक्र का जो जहन रखते हैं वो अपने मकतबे फिक्र के आलिम से पूछते हैं, इनसे नहीं पूछते, और इराकी मकतबे फिक्र से जो मुसलमान हम आहंग है उनका जहन जुड़ा हुआ है, वो कोई मसला पेश आता तो अपने मकतबे फिक्र के आलिम से पूछते हैं, दूसरे से नहीं पूछते, उससे नहीं पूछते। जैसे आज एक हनफी है
और मसला पेश आया तो हनफी आलिम और मुफ्ती से ही पूछेगा, शाफी मालिक या हम्बली से नहीं पूछेगा। एक शाफी मुसलमान है उसको मसला पेश आएगा तो वो दुनिया में जहां शाफी आलिम होगा उससे पूछेगा, मुफ्ती से पूछेगा, हनफी से नहीं पूछेगा। क्यों? ये चार मकतबे फिक्र अलग हो गए हैं। और चार मकतबे फिक्र अलग हो गए, कुदरती बात है कि आदमी अपने मकतबे फिक्र के उलमा से ही पूछता है। ये जो मकतबे फिक्र पैदा हुए ये ताबेईन के जमाने से शुरू हुए, और उसकी वजह खिलाफत का दो हिस्सों में तकसीम हो जाना, तीन खुलफा तक तमाम उलमा और सहाबा का यहां रहना, फिर तमाम उलमा सहाबा का वहां जैसे ले जाना, थोड़ा थोड़ा इख्तिलाफ हुआ, बाज मसाइल में इख्तिलाफ हुआ, फिर ये इख्तिलाफ जब आगे बढ़ा तो फिर दो बाकायदा मकतबे फिक्र हो गए, ये इराकी और ये हिजाजी। ये जो हिजाजी मकतबे फिक्र था उनका असल काम हदीसें रिवायत करना था, और हदीसें रिवायत करने के बाद में वो मसाइल जो हदीस में नहीं है तालिब इल्म पूछते थे तो उनके भी जवाब देते थे। आज उस दौर की किताब मुवत्ता मालिक है, मुवत्ता मालिक में 1/4 हदीसें हैं और 3/3 इमाम मालिक से पूछा तो उन्होंने ये जवाब दिया, इमाम मालिक से पूछा तो ये जवाब दिया, सब मसाइल ही मसाइल है। मगर असल काम इनका हदीस रिवायत करना था, लिहाजा ये हो गए मुहद्दिसीन फोका, यानी असल मुहद्दिसीन है मगर मुज्तहिदीन है। जो मसाइल कुरान और हदीस में सराहतन नहीं है वो मसाइल उनसे पूछे जाते थे, वो जवाब देते थे। और ये जो इराक है यहां असल काम फिका पर मेहनतें शुरू हुई, क्योंकि हजरत अली के जमाने से जो खिलाफत उधर गई फिर मदीना में आज तक वापस नहीं आई। हजरत अली के जमाने में जो खिलाफत कूफा में गई तो आज तक मदीना में वापस नहीं आई। हजरत अली रहे, उसके बाद में फिर बनू उमैया आए, उन्होंने बगदाद को दमिश्क को बनाया, फिर बनू अब्बास आए, 900 साल तक खिलाफत वहीं रही, जब तक चंगेज खान ने और हलाकू खान ने खिलाफत इस्लामिया को खत्म नहीं की, वहां तक सारे खिलाफत वहीं चलती रही। मदीना खिलाफत लौट कर नहीं आई, मदीना कैपिटल नहीं बना, कैपिटल उधर ही रहे। और ये कुदरती बात है कि गवर्नमेंट को हदीसों से ज्यादा पेश आमदा मामलात में अहकाम शरईया की जरूरत है। हदीस है तो सब जानते हैं, मगर नई नई जो बातें मुल्क में पेश आ रही हैं उनको गवर्नमेंट को उससे डीलिंग करनी है तो उनको उनके अहकाम चाहिए। तो इधर के जो फोकहा थे उनकी ज्यादा मेहनतें इन मसाइल पर हुई, मगर मसाइल के लिए कुरान जानना जरूरी है, कुरान के बगैर मसाइल कैसे निकलेंगे, और मसाइल के लिए हदीसें जानना जरूरी है, हदीसों के बगैर मसाइल कैसे निकलेंगे। तो वो कुरान भी हदीसें भी सब जानते थे मगर मेहनत उनकी मसाइल पर थी, लिहाजा वो हुए फोकाहा मुहद्दिसीन, असल तो फोकाहा है और हदीसें उसके साथ जरूरी है, कुरान और हदीस के बगैर मसाइल कैसे निकलेंगे। मगर उनका जो मेन काम था, जॉब था, वो मसले तय करना था। और इसमें फोकाहाए अहनाफ इतने आगे बढ़ गए कि जो जमाने की जरूरत थी उससे आगे सोचते थे, 500 साल आगे सोचते थे कि अगर ये सूरत पैदा हुई तो ये हुक्म है, यूं पैदा हुआ तो ये हुक्म है। इमाम मोहम्मद की मबसूत में तो ऐसे फर्जी सवाल आ रहा है का बतलाओ, अगर यूं हो तो अभी जमाने में पैदा नहीं हुई ये सूरत, मगर उन्होंने फर्ज कर लिया, उसके अहकाम मुतय्यन कर दिए ताकि जब वो सूरत पैदा हो तो उसके अहकाम पहले से हों। चुनांचे इनका नाम लोगों ने रख दिया अरएटीनियून। और ये जो हिजाज के थे वो इसको नापसंद करते थे कि जब तक वाकया पेश नहीं आया क्यों अहकाम बयान करते हो, मगर इनकी जरूरी था, ये गवर्नमेंट के लिए काम कर रहे थे, गवर्नमेंट को तो मसाइल मालूम होने चाहिए, जो नया वाकया पेश आया पहले से उनके मसला होना चाहिए।
यूं ये मुहद्दिसीन फोकाहा बन गए, ये फोकाहा मुहद्दिसीन बन गए, और ये सिलसिला पीछे से चला आ रहा है। लेकिन फिर एक वक्त आया कि इस मकतबे फिक्र में रमजी नाम इमाम मालिक का इस्तेमाल हुआ और इमाम मालिक अलैहिर्रहमान सरखेल बने। घोड़े जब चलते हैं तो एक आदमी घोड़े पर आगे चलता है, वो भी घोड़े पर है, पीछे भी घोड़े वाले हैं, जो आगे घोड़े वाला ये सरखेल है, घोड़ों का सरदार है, इमाम मालिक बने। फिर इमाम मालिक अलैहिर्रहमा के शागिर्द इमाम शाफी अलैहिर्रहमा आए, फिर इमाम शाफी अलैहिर्रहमा के शागिर्द इमाम अहमद आए, और इन तीनों में फिर मसाइल में आपस में इख्तिलाफात हुए। तो ये जो हिजाजी मकतबे फिक्र था, ये डिवाइड होकर तीन मकतबे फिक्र बन गए। और इधर इराक में जो मकतबे फिक्र चला आ रहा था हजरत अली और हजरत इब्न मसूद से, उनके शागिर्द फिर उनके शागिर्द फिर उनके शागिर्द फिर उनके शागिर्द इमाम अबू हनीफा, इधर रमजी नाम इमाम अबू हनीफा का इस्तेमाल हुआ, और यहां इराक में भी बहुत मुज्तहिदीन पैदा हुए, मगर ये डिवाइड नहीं हुए। इमाम आजम के जो दो शागिर्द हैं इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद, वो बहुत बड़े मुज्तहिद हैं, इतने बड़े मुज्तहिद हैं कि हजरत इमाम शाफई अलैहिर्रहमा मक्के में पैदा हुए हैं, पहले मक्के में इल्म हासिल किया, फिर इमाम मालिक से इल्म हासिल करने के लिए मदीना आए, इमाम मालिक से मौता पढ़ी, यहां इल्म हासिल किया, फिर इमाम मालिक ने उनको मशवरा दिया कि तुम इराक जाओ और अबू यूसुफ से पढ़ो, इमाम अबू यूसुफ से पढ़ो। इमाम आजम का इंतकाल हो गया था, इमाम शाफी अलैहिर्रहमा इंतहाई गरीब थे, यतीम थे, सिर्फ वालदा थी, वालिद का इंतकाल हो गया था, तो वालदा के पास जो कुछ था वो बेटे को देकर मदीना पढ़ने के लिए भेज दिया था, और मदीना में रहते रहते माँ के पास से जो कुछ लाए थे खर्च हो गया था। तो अब यहां से कूफा तक जाना है, इराक तक जाना है, तो रास्ते का पूरा सफर खर्च इमाम मालिक ने इमाम शाफी को मुहैया किया है। उस वक्त तो वो इमाम नहीं थे, तालिबिल्म थे, तो उस्ताद ने सारा खर्चा देकर उनको पढ़ने के लिए इमाम अबू यूसुफ के पास भेजा। वहां पहुंचे तो मालूम हुआ इमाम अबू यूसुफ का भी इंतकाल हो गया, फिर उनके जगह पर इमाम मोहम्मद पढ़ाने के लिए बैठे तो हजरत इमाम शाफी अलैहिर्रहमान ने जाकर उनसे पढ़ा, और खुद फरमाते हैं कि हमलतु अन मुहम्मदिन वक्रे बईरिन, मैंने इमाम मोहम्मद से एक ऊंट के दो बोझ, ऊंट के ऊपर आधा सामान इधर बांधते हैं आधा सामान इधर बांधते हैं, और एक ऊंट 12 मन उठाता है ज्यादा से ज्यादा, तो फरमाते मैंने एक ऊंट का बोझ इमाम मोहम्मद से इल्म हासिल किया। वो सबक में कापियां लिखते थे, मोटे मोटे कागज होते थे। फिर हजरत इमाम शाफी पढ़कर इधर वापस नहीं लौटे, माँ का इंतकाल हो गया, वापस नहीं लौटे, फिर वहां से बगदाद चले गए, इराक ही में रहे, और पूरी जिंदगी इराक में रहे। और जब वो इराक में रहे उस वक्त इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम शाफी से वहां इराक में पढ़ा। फिर जिंदगी के आखिर में इमाम शाफी अलैहिर्रहमा इराक से मिस्र में चले गए, और वहां 2 साल हयात रह करके हजरत का मिस्र में इंतकाल हो। तो यह हिजाजी मकतबे फिक्र 3 हिस्सों में बट गया, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अहमद, ये सब अलग अलग हो गए, और जो इराकी मकतबे फिक्र था वो सब एक रहा, उनके शागिर्द इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद मुज्तहिद के दर्जे के थे, मगर उन्होंने अपने आप को इमाम अबू हनीफा से अलग नहीं किया। चुनांचे इमाम अबू यूसुफ के अकवाल भी सारे फिक्र हनफी में, इमाम मोहम्मद के अकवाल भी सारे फिक्र हनफी में हैं, उसके अलावा उनके बड़े बड़े शागिर्द थे वो सब फिक्र हनफी में रहे, बाद में जो उस सिलसिले में आए वो भी सब फिक्र हनफी में रहे। उसका नतीजा क्या हुआ कि आज दुनिया में मालिकी शाफी हम्बली इनकी पॉपुलेशन एक तरफ है, और सिर्फ अहनाफ की पॉपुलेशन एक तरफ इक्वल है, इन तीन के बकदर दुनिया में अहनाफ है।
मालिकिया, शाफिया और हनाबिला मिलकर जितनी तादाद है, इतनी तादाद दुनिया में सिर्फ अहनाफ की। इसकी वजह असल ये है कि ये मकतब फिक्र तीन हिस्सों में डिवाइड हुआ। एक शख्स है, उसका एक ही बेटा है, दूसरा है, उसके तीन बेटे हैं, दोनों के पास दौलत यकसा है। तो जब वो दोनों मरेंगे तो एक की दौलत एक बेटे को मिलेगी और एक दूसरे की दौलत तीन बेटों को मिलेगी, तो तकसीम हो ही जानी है। तो यूं तकसीम हो गई, आज जो दुनिया में अहनाफ ज्यादा हैं और ये कम हैं, तो कम होने की वजह ये। खैर, इस मजमून को भी आगे जहन में एक तरफ करो। अब अगले सुबह मैंने कहा था कि सहाबा के दौर तक अकाइद में इख्तिलाफ नहीं हुआ, ताबेईन के दौर से अकाइद में इख्तिलाफ शुरू हुआ, और सबसे पहले चार गुमराह फिरके वजूद में आए, मोतजिला, खवारिज, शिया और नवासिब। ये चार फिरके सबसे पहले वजूद में आए और उनके अवामिल अलग अलग हैं। शिया हजरत अली की फेवर में हद से आगे बढ़े और इतने आगे बढ़े कि उनमें से बाद में हजरत अली को खुदा मान लिया, वो शिया बन गए। कुछ ने हजरत अली और हजरत मुआविया दोनों से इख्तिलाफ किया, वो खवारिज बन गए। कुछ ने सभी सहाबा को गालियां देना शुरू किया, तो वो नवासिब बन गए। और कुछ ने अक्ल और नकल दो चीजें हैं, कुरान और हदीस नकल है और अल्लाह ने हमें अक्ल दी है, अक्ल और नकल दो चीजें हैं। ये दोनों इक्वल हैं या ऊपर नीचे हैं? इक्वल नहीं। इक्वल कैसे हो जाएंगे? ऊपर नीचे हैं। अब इख्तिलाफ हुआ कि ऊपर कौन? अहलु सुन्ना वल जमा कहती है कि ऊपर नकल है, नीचे अक्ल है। कुरान करीम में जो बात आई है, सही हदीस से जो बात साबित है, वो हमारी अक्ल की समाई में आए या ना आए, इसको मानना है। क्यों? हर आदमी की अक्ल इतनी नहीं है कि शरीयत के हर मसले का रीजन वाई का जवाब समझ सके, और हर आलिम भी इस पोजीशन में नहीं होता है कि वाई का जवाब दे सके। बस अगर इस पर मौकूफ कर दिया जाए कि बात समझ में आएगी हम अमल करेंगे, तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा समझ में आए या ना आए, इसकी तहकीक करने का तो आपको पूरा हक है कि कुरान में ये मसला है या नहीं, हदीस में ये मसला है या नहीं। अगर साबित हो गया तो कुरान हदीस में मसला है, तो अब आपकी समझ में आए या ना आए मानना है। जैसे मौलाना साहब कहते हैं टखनों से नीचे लुंगी पजामा ट्राउजर मत पहनो, ये सजा होगी, ये सजा होगी, ये सजा होगी। एक आदमी कहता है कि इसमें क्या हरज है, अगर टखने से नीचे ट्राउजर चली गई, लुंगी चली गई, तो क्या हरज है इसमें? दो इंच ऊपर थी तो कोई सजा नहीं, और दो इंच नीचे चली गई तो सजा, बड़ी बड़ी सख्त सजा। बहुत से भाइयों की समझ में नहीं आता, तो उसका जवाब तुम्हारी समझ में आए या ना आए। आपको ये हुक्म मानना है, हदीस में आया और हदीस आला दर्जे की सही, ये हुक्म आपको मानना है, क्योंकि इसकी वजह समझाने वाला हर आलिम नहीं समझा सकता, और हर जो आलिम समझाएगा तो हर मुसलमान वजह समझ भी नहीं सकता। हुज्जतुल्लाह बालेगा जो हजरत शाह वलीउल्लाह साहब की किताब है, जो अहकाम शरईया के ही असरार और हिकम पर लिखी गई है, उसमें शाह साहब ने मुकदमे में बात लिखी है कि अहकाम शरईया पर अमल असरार और हिकम जानने पर मौकूफ नहीं। हजरत ने एक अजीब जुमला फरमाया कि अहकाम शरईया की जो सबसे बड़ी हिकमत है वो ये है कि अल्लाह रसूल का हुक्म, इससे बड़ी कोई हिकमत नहीं है। फिर हजरत शाह साहब ने सब हिकमतें लिखा, हर हुक्म की हिकमत है, हर हुक्म की हिकमत है, मगर वो हुक्मत समझाना और समझना हर एक के बस का नहीं। इसलिए
अहलु सुन्ना वल जमा ने कहा कि ऊपर नकल है, नीचे अकल है। जो नकल से कुरान और हदीस से जो अहकाम साबित है वो मानने हैं, चाहे अकल की समाई में आए या ना आए। मोतजिला ने कहा नहीं, अकल ऊपर है, नकल नीचे है। हमारी अकल में जो कुरान की बातें और जो कुरान की हदीस की बातें आएंगी हम मानेंगे, और जो नहीं आएंगी उनका अगर इनकार हो सकता तो इनकार कर देंगे, और इनकार नहीं हो सकता तो तावील करेंगे। मसलन हदीस में आया कि काबा शरीफ में जो हजर अस्वद लगा हुआ है, इतने इतने पांच टुकड़े हैं गोल गोल, वो जितना काला काला है वो सब हजर अस्वद नहीं है, जो काला काला है सब हजर अस्वद नहीं है, उसके बीच में गहर में चांदी की प्लेट के अंदर गड़े हुए पांच टुकड़े हैं, एक टुकड़ा कबूतर के अंडे जितना है, तीन टुकड़े मटर के दाने जितने, और एक टुकड़ा चने के दाने जितना है। ये पहले कुल एक हजर अस्वद था, किसी वक्त जंगे हुई हैं इस पत्थर के लिए, जंगे हुई हैं और उनमें ये पत्थर टूट कर उसके पांच पीस हो गए हैं, और चांदी की प्लेट बना करके उसके अंदर उनको जड़ा गया है ताकि फिर कोई चोरी न करे। फिर चांदी को चूंकि हाथ लगाना मकरूह है तो फिर उसका काला रंग फेर दिया, तो लोग समझने लगे कि जितने काले इतने बाप के साले। तो हदीस में है कि ये हजर अस्वद अल्लाह का दाया हाथ है, हदीस है कि हजर अस्वद अल्लाह का दाया हाथ है। उनका ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, एक पत्थर अल्लाह का हाथ कैसे हो जाएगा? उनका ये हदीस नहीं, हदा हदीस दईफ। तो किसी भी हदीस को जईफ बना देना, चुटकी बजाकर जईफ बना सकते हैं। कोई हदीस ले आओ, मैं दो मिनट में उसको ज़ईफ बना दूं। ज़ईफ बनाना तो बच्चों का खेल है। लिहाजा मुअ्तज़िला जहां ऐसी हदीस आएगी किसी न किसी रावी का कान पकड़ कर कहेंगे इसमें एक कमजोरी थी। कौन सा इंसान ऐसा है जिसमें कोई कमजोरी नहीं होती? बल्कि जितने बड़े हैं उनके ऊपर सख्त तंकीदें हुई। जो अइम्मा हैं, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद, ये बड़े बड़े अइम्मा हैं, उन पर इतनी सख्त तनकीदें हुई हैं। और ये इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम, इन पर इतनी सख्त तनकीदें हुई हैं। और इमाम बुखारी अलैहि रहमा को तो नेशापुर से गेट आउट कर दिया था, शहर से निकाल दिया था। अपने वतन बुखारा में पहुंचे तो वहां भी उनको नहीं रहने दिया, वहां से भी शहर से निकाल दिया। फिर हम समरकंद जा रहे थे, रास्ते में अपनी खाला के यहां खरतंग में रुके और वहीं इंतकाल हो। तो जितने बड़े बड़े हैं उनको मुसीबतों का सामना करना पड़ा है। तो छोटा रावी तो कोई बचा हुआ हो तनकीद से ये हो सकता है, लेकिन बड़े तो कोई नहीं बचे। लिहाजा हदीसों को ज़ईफ करार देना, ज़ईफ कह देना बहुत आसान है। जैसे आजकल सलफियों के सामने कोई हदीस पेश, ताजा हदीस ज़ईफ। तो मुअ्तज़िला अगर कोई मजमून हदीसों में आया है तो उसका इनकार, और अगर कुरान में आया है तो कुरान का इनकार तो कर नहीं सकते। तो फिर वो कुरान की तावील करेंगे कि इसका ये मतलब नहीं, ये मतलब है। बहरहाल उन्होंने अक्ल को ऊपर कर दिया, नकल को नीचे कर दिया कि अक्ल की समाई में शरीयत का हुक्म आएगा तो मानेंगे, नहीं आएगा तो नहीं मानेंगे। ये मुअ्तज़िला यूं वजूद में आए, ये चार फिरके वजूद में आए। एक हजरत अली की पार्टी हो गई, एक सारे सहाबा की दुश्मन हो गई, एक हजरत अली और हजरत मुआविया दोनों के लश्कर में से अलग हुई, और ये कहा कि तुमने पंचायत बिठाई लिहाजा तुम दोनों काफिर हो गए। तो तीन फिरके तो यूं वजूद में आए, और ये फिरका मुअ्तज़िला का इस बुनियाद पर वजूद में आया कि नकल और अक्ल में ऊपर कौन नीचे कौन, बराबर बराबर नहीं है, एक ऊपर है एक नीचे है। क्योंकि बराबर हो जाएंगे तो बड़ा फसाद पैदा हो। देखो फैमिली लाइफ, इनके दो पार्टनर हैं, हस्बैंड एंड वाइफ, ये दोनों इक्वल
जैसे यहां इक्वालिटी चल रही, उस इक्वालिटी का फसाद आप लोगों के सामने है। ये जो यहां मर्द और औरत में, मर्द और जन में इक्वालिटी है, उस इक्वालिटी का फसाद आपके सामने है। इक्वल नहीं हो सकते, एक हाथ ऊपर रहेगा एक हाथ नीचे रहेगा। इस्लाम जो इस्लामी कल्चर है, उस कल्चर में मर्द का हाथ ऊपर है, औरत का हाथ नीचे है। अर्रिजाल कवामून आलन निसा का यही मतलब है कि मर्दों को मर्द सुपरवाइजर हैं औरतों पर, मर्दों को औरतों की सुपरविजन सौंपा गया है। और हमारे एशिया में चले आओ, कोई मसला नहीं है। मैं देवबंद में जिस महल्ले में रहता हूं, मैं 500 घर 35 साल से रहता हूं, तलाक के 2 या 3 वाकये पेश आए हैं 35 साल। क्यों? एक हाथ ऊपर है एक हाथ नीचे है, झगड़ा नहीं होगा। अब आप कहें कि हमारे यहां तो इक्वालिटी है, इक्वालिटी से काम नहीं चलेगा। अगर इक्वालिटी रहेगा तो वही फसाद जो इन मुल्कों में आप देख रहे हैं वही होगा। एक हाथ ऊपर करो एक नीचे करो, किसको ऊपर करें? दैट्स योर प्रॉब्लम। अगर आप अपना हाथ ऊपर नहीं कर सकते तो नीचे तो कर सकते हो, क्या परेशानी? और इस मुल्क में अगर से शोर तो मचाते हैं, इक्वालिटी है नहीं। औरत का हाथ ऊपर है, मर्द का हाथ नीचे है। मर्द बीवी को थप्पड़ नहीं मार सकता और बीवी बेलन लेकर मार सकती, किसी मर्द की ये ताकत नहीं है कि उसको थप्पड़ मार ले बीवी को, फौरन वो 99 डायल करेगी। और बीवी बेलन देकर मारती है शौहर को, बोल नहीं सकता। तो इक्वालिटी शोर मचाते हो, इक्वालिटी है नहीं। औरत का हाथ ऊपर है, मर्द का हाथ नीचे है। मगर इंसान मर्द अपने दिमाग में इसको कबूल नहीं करता, तो कबूल करो। ये जो मर्द का दिमाग कबूल नहीं करता, उसे कबूल कर लो, झगड़ा को घर में कोई झगड़ा नहीं हो। तो मैं यही मसला जिक्र कर रहा हूं कि दोनों अकल और नकल इक्वल नहीं हो सकते। लामाल एक को ऊपर करना है, एक को नीचे करना है। मुतज़िला ने कहा हमारी अकल ऊपर नकल नीचे, अहलु सुन्ना वल जमा ने कहा नहीं, हमारा अकल नकल ऊपर है अकल नीचे है। अकल की समाई में वो हुक्म आए या ना आए, उस हुक्म पर अमल करना है। यहां से मुतज़िला का मजहब वजूद में आया। ये मज़मून भी एक तरफ करो, उसके बाद दूसरा मज़मून सुनो। मैंने पहले बताया था कि आमाल का इख्तिलाफ नो प्रॉब्लम, और आमाल में 2 मकतबे फिक्र बने, फिर 2 के 4 बने, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अकाइद में जो इख्तिलाफ शुरू हुआ, वो ये 4 गुमराह फिरके वजूद में आए, तो अकाइद का इख्तिलाफ शुरू हुआ। शियों ने हजरत अली के मामले में इख्तिलाफ शुरू किया, उन्होंने कहा 3 खुलफा की खिलाफती सही नहीं थी, वो गासिब थे। हजरत अली खलीफा बेला फसले, ये भी अकीदा है। अहलु सुन्ना वल जमा कहते कि नहीं, 4 खलीफा जिस तरतीब से हुआ इसी तरतीब से खिलाफतें हैं। तो उधर इख्तिलाफ हुआ, खवारिज के साथ इख्तिलाफ हुआ। खवारिज ने कहा इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी के पंचायत नहीं बिठा सकते। हजरत मुआविया और हजरत अली ने 2 आदमियों की पंचायत बिठाई, कहे तो काफिर हो। ये भी एक मसला बना कि पंचायत बिठा सकते हैं, 2 फरीक झगड़ रहे हैं, 2 आदमी झगड़ रहे हैं, तीसरे को हकम बना करके फैसला उसे सौंपे तो सौंप सकते हैं या नहीं सौंप सकते? अहले सुन्ना वल जमा कहते सौंप सकते, शिया कहते नहीं सौंप सकते। और आते हैं इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, अहले सुन्ना वल जमा ये कहते हैं कि ये इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह किस पर नाजिल हुआ? हुजूर पर। और हुजूर ने बनू कुरैज़ा के मामले में, हुजूर ने और बनू कुरैज़ा ने मिलकर हजरत साद इब्ने मुआज़ को फैसला सौंपा था कि जो आप फैसला करें हमें मंजूर है। तो इनिल हुक्म लिल्लाह को तुम समझते हो या हुजूर समझते थे?
हुजूर ने तो पंचायत बिठाई ली है बनू कुरैज़ा के मामले में। खैर छोड़ो झगड़े को, ये मुख्तलिफ मसाइल की वजह से ये फिरके आए। मोतज़िला जो फिरका वजूद में आया तो उसने सबसे पहले क्या काम किया, और वो मोतज़िला क्यों बने और अहले सुन्ना वल जमा से इख्तिलाफ क्यों हुआ? उन्होंने सबसे पहले अल्लाह की सिफात का मसला उठाया। एक तो अल्लाह की जात है, एक अल्लाह की सिफात है। फिर अल्लाह की सिफात दो तरह की है, एक ऐसी सिफात है कि मखलूक से उसकी मुशाबहत नहीं, और दूसरी वो सिफात है जो मखलूक से मुशाबहत है। जैसे कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह एलोन, ये मखलूक से क्या मुशाबहत है? अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज, मखलूक से क्या मुशाबहत? लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, कोई मुशाबहत नहीं। और दूसरी बेशुमार सिफात हैं, अल्लाह सुनते हैं तो हम भी सुनते हैं, अल्लाह की ये सिफत हमारी सिफत का मुशाबे है। अल्लाह बसीर हैं, देखते हैं तो हम भी देखते हैं। अल्लाह का हाथ है तो हमारा भी हाथ है, अल्लाह का चेहरा है तो हमारा भी चेहरा है, अल्लाह की पिंडली है तो हमारी भी पिंडली। अल्लाह रात के पिछले हिस्से में समाए दुनिया पर उतरते हैं तो हम भी ऊपर की मंजिल से स्टेज से नीचे उतर दे। तो वो सिफात जो मखलूक के मुशाबे नहीं थी, अल्लाह का एक होना, अल्लाह का बेनियाज होना, ये जेरे बहस नहीं आई। ये सिफात जो मखलूक की सिफात की तरह थी, ये जेरे बहस आई। इन सिफात का क्या मतलब है? तो चार फिरके बन गए उम्मत में, इन सिफात में इख्तिलाफ के ताल्लुक से उम्मत में चार फिरके बने। एक फिरके ने कहा अल्लाह की कोई ऐसी सिफत है ही नहीं, कुरान और हदीस में जितनी ये सिफात आए देखा ये सिफत अल्लाह की है ही नहीं। उस फिरके का नाम हुआ मौत्तिला। दूसरे फिरके ने कहा नहीं, अल्लाह का भी जिस्म है हमारे जिस्म की तरह, और हिंदुस्तान में आज से 150 साल पहले यह मसला इख्तिलाफी रह चुका है इन गैर मुकल्लिदों के दरमियान में, सलफियों के दरमियान में, कि अल्लाह का हाथ गोल्ड का है या सिल्वर का है, ये इख्तिलाफ रह चुका है। तो ये फिरका बना, ये मुजस्सिमा हो अल्लाह के लिए जिस्म मानने वाले। तीसरा फिरका आया, उसने कहा कि अल्लाह का जिस्म नहीं है मगर अल्लाह की ये सिफात मखलूक की सिफात जैसी है। ये फिरका बना मुशब्बिहा। और अहलुस सुन्ना वल जमा ने कहा ये सब बातें गलत है, ये जो मौत्तिला कहते हैं अल्लाह की ये सिफतें हैं ही नहीं, गलत है। अल्लाह की ये सिफतें हैं, कुरान और हदीस में जो वो सिफतें आई तो हैं। और ये जो कहते हैं कि अल्लाह का जिस्म है, गलत है, अल्लाह का जिस्म नहीं। ये जो कहते हैं कि अल्लाह की सिफात मखलूक की सिफात जैसी, ये भी गलत है, अल्लाह की सिफात मखलूक की सिफात की जैसी नहीं। इन दोनों बातों की दलील क्या है? पहली बात क्या है कि अल्लाह की भी सिफात हैं, मुअत्तिला जो कहते हैं वो गलत कहते हैं। क्यों? कुरान और हदीस भरे पड़े हैं अल्लाह की सिफात के तज़किरे से, कैसे कोई इनकार करेगा? और दूसरी जो दो बातें हैं कि अल्लाह के लिए जिस्म है, अल्लाह की सिफात मखलूक की सिफात जैसी हैं, इन दोनों की बात गलत इसलिए है कि सूरह शूरा में है लैसा कमिस्लिही शैउन वहुवस समीउल बसीर। अल्लाह के मानिंद कोई चीज नहीं है, अल्लाह खूब सुनने वाले खूब देखने वाले हैं। तो दो सिफतें साबित की, समी और बसीर सिफत साबित की, और पहले यह कायदा बताया कि अल्लाह के मानिंद कोई चीज नहीं। बस अगर तुम कहो कि अल्लाह का जिस्म है तो अल्लाह हमारे मानिंद हो गए, और अगर तुम कहो कि अल्लाह की ये सिफतें हमारी सिफतों के मानिंद है तो ये भी आयत नफी कर रही। लिहाजा उम्मत की मेजोरिटी यानी अहले हक यानी अहलु सुन्ना वल जमा
उन्होंने कहा जितनी हदीसों में और कुरान में सिफत आए सब सिफतें अल्लाह के लिए साबित है और लैसा कम इसलिए शय मखलूक की सिफात जैसी नहीं है। खुद अल्लाह फरमा रहे हैं लैसा कम इसलिए शय, अल्लाह समियो बसीर हैं मगर तुम्हारे जैसे समियो बसीर नहीं है। लिहाजा उम्मत की मेजोरिटी ने अहलु सुन्ना वल जमा ये चौथा फिरका हुआ शिया मुजस्मा मुशब्बिह और अहलु सुन्ना, अहलु सुन्ना ने कहा कि हम ये सब सिफात अल्लाह के लिए मानते हैं और अल्लाह की सिफत मखलूक के मानिंद नहीं है जिस्म भी नहीं है। फिर अल्लाह की सिफत कैसी है तो उन्होंने कहा ला नदरी हम नहीं जानते कैसी है। अल्लाह की सिफात कैसी है हम नहीं जानते, अल्लाह की सिफात ये सब हैं मगर हम नहीं जानते। ये सलफ है, ये जो अहलु मेजोरिटी है अहलु सुन्ना की जिन्होंने अल्लाह की सिफात के बारे में ये मौकिफ इख्तियार किया ये सलफ है। तो चार फिरके हुए सलफ मोतजिला मुजस्मा और मुशब्बिया। फिर ये जो मोतजिला है वो इतने आगे बढ़ गए कि खिलाफत अब्बासिया के जो बादशाह थे उनके इन्फ्लुएंस में आ गए। आपको याद है हारून रशीद का बेटा मामून वो बड़ा फलसफी था और उसने यूनानियों का फलसफा सब अरबी में तर्जमा करवाया था और वहां से उम्मत में अकलियत का दौर शुरू हुआ। सबसे पहले ये मामून मोतजिला के ख्याल से मुतासिर हुआ और बादशाह मोतजिला उनके इतने करीब चले गए कि उनके ख्याल से बादशाह मुतासिर हो गए। फिर अल्लाह की सिफात में से एक सिफत जेरे बहस आई। अल्लाह की बहुत सिफत है, उन सिफतों में से अल्लाह की एक सिफत है सिफत कलाम। कुरान करीम में है वकल्लम अल्लाह मूसा तकलीमन, अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से खुलकर बातचीत की। तो अल्लाह के लिए सिफत कलाम है, ये सिफत कलाम जेरे बहस आई क्योंकि जो दूसरी सिफतें हैं उनका पैकरे महसूस नहीं है। अल्लाह समी है तो उनका समी होने का कोई पैकर दुनिया में नहीं है। अल्लाह बसीर है उनका कोई पैकर नहीं, अल्लाह का चेहरा है कोई पैकर नहीं, अल्लाह का हाथ है दुनिया में कोई पैकर नहीं। पैकर महसूस मैं अंग्रेजी लफ्ज इसके लिए नहीं इस्तेमाल कर पा रहा हूं, पैकर के माने एक शक्ल जो नजर आ रही है। तो तमाम सिफात के लिए बताओ कोई अंग्रेजी लफ्ज क्या इस्तेमाल करूं, सारे इमेज जो दिखे, इमेज में दिखना भी आ गया। अल्लाह की सिफात में से किसी सिफत का इमेज नहीं है, पैकर महसूस नहीं है, मगर जो अल्लाह की सिफत कलाम है उसका इमेज कुरान करीम है। ये कुरान करीम अल्लाह का कलाम है, दूसरी तमाम सिफात का कोई इमेज नहीं। तो अब ये कुरान करीम जेर बहस आया, सारी उम्मत मानती है कि ये अल्लाह की सिफत कलाम है, अल्लाह की एक सिफत सिफत कलाम है और ये कुरान उस सिफत कलाम का इमेज है, पैकर महसूस नजर आने वाला है। बस ये कुरान जो आज दुनिया में मौजूद है ये कदीम है या हदीस, ये मसला खड़ा हो गया। अगर ये कुरान जो दुनिया में मौजूद है ये अगर अल्लाह की सिफत है तो अल्लाह की कोई सिफत हदीस नहीं है, उनकी सब सिफत कदीम है। और अगर ये जो इमेज है अल्लाह की सिफत कलाम का इसको अगर आप हदीस को हो तो मखलूक होगा। तो मोतजिला ने कहा ये जो कुरान दुनिया में है ये मखलूक है, ये कदीम अल्लाह की सिफत कदीम नहीं है। और अहलु सुन्ना ये कहते थे कि ये अल्लाह की सिफत कलाम का इमेज है, तो अगर ये हदीस है तो अल्लाह की सिफत कलाम हदीस हुई, और अल्लाह की सिफत हदीस कैसे हो सकती। ये उम्मत में सबसे बड़ा पहला झगड़ा अहलु सुन्ना और मोतजिला के दरमियान में रटा का ये हुआ। इससे पहले तक तो बात
सीधी सादी चली आ रही थी। मौत मुजस्मा ये कहते थे, मौत किला ये कहते थे, मुशब्बा ये कहते थे और अहलु सुन्ना ये कहते थे कि ये सब सिफात अल्लाह की हैं, हम उसकी हकीकत नहीं जानते। वहां तो कोई खास बात नहीं थी, लेकिन जब ये मसला खड़ा हुआ अल्लाह की सिफत कलाम का और मैंने खास बात बतलाई कि अल्लाह की किसी सिफत का इमेज नहीं है। देखो अल्लाह खालिक है और हम मखलूकात हैं, अल्लाह की सिफत खालिक का इमेज नहीं है, अल्लाह की सिफत खालिक का नतीजा है। दोनों में फर्क समझो, अल्लाह खालिक है, अल्लाह की सिफत वो पैदा करने वाले, और ये सब मखलूकात जो हैं ये अल्लाह की सिफत खालिक का इमेज नहीं है, ये तो अल्लाह की सिफत खालिक के असरात नताइज है। अल्लाह रज़्ज़ाक है मगर दुनिया में इसका कोई इमेज नहीं है, पैकर महसूस नहीं है, हम जो कमाते हैं खाते हैं अल्लाह रोजी पहुंचा रहे हैं, ये अल्लाह की सिफत रज़्ज़ाक का इमेज नहीं है। लेकिन कुरान करीम का सूरत हाल और है, ये अल्लाह की सिफत कलाम का पैकर महसूस है दुनिया में, सिर्फ सिफत कलाम है जिसका पैकर महसूस है दुनिया में। मौतज़िला ने कहा अल्लाह मुतकल्लिम है, अल्ललाह की सिफत कलाम है हम मानते हैं, मगर ये कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, ना अल्लाह का कलाम है ये कुरान, अल्लाह का कलाम है मगर ये कदीम नहीं है। अल्लाह की सिफत कलाम कदीम है मगर उसका जो ये इमेज है ये कदीम नहीं है, ये मखलूक है हादिस। अहलुस सुन्ना ने अच्छा बादशाह मामून और मामून के बाद मौतसिम जो बादशाह है उन्होंने जबरदस्ती मुसलमानों को इसका कायल करना चाहा तो कहो कि ये कुरान मखलूक है। अरे भाई अल्लाह की सिफत है मखलूक कैसे कह देंगे, नहीं कहो मखलूक है। और हजारों आदमी, हजारों ने लाखों आदमी ये बात न मानने की वजह से अहलुस सुन्ना में से बादशाहों ने कत्ल कर दिए। ये दौर था इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह का, इमाम अहमद अलैहिर रहमान ने अहलु सुन्ना की तरफ से मर्दानावार मुकाबला किया, उन्होंने कहा कुरान मखलूक नहीं है अल्लाह का कलाम है और कदीम है, और उनको जेल में जाना पड़ा, बार बार कोड़े बरसाए गए मगर वो मुस्तकीम रहे। फिर ये हुआ कि जो मौतसिम था उसकी बीवी अच्छे ख्यालात की थी, उसने मौतसिम पर जोर डाला और उसने इमाम अहमद को छोड़ दिया। फिर मौतसिम भी मरा, फिर उसके बाद जो बादशाह है वो उस मौतज़िला के इन्फ्लुएंस में नहीं थे, तो ये फितना दुनिया से खत्म हुआ। ये पूरी हिस्ट्री है इसकी, मौतज़िला और अहलुस सुन्ना के दरमियान में जो सबसे पहले जेर बहस मसला आया वो सिफात का है, और सिफात में से सिफत कलाम का आया, और सिफत कलाम का जो इमेज है कुरान करीम का मसला आया कि ये कदीम है या हदीस। यहां तक सलफी सलफ थे और मौतज़िला भी थे, लेकिन मौतज़िला दुनिया से खत्म नहीं हुआ, आज भी थे, नाम चाहे मौतज़िला न रखो लेकिन आज भी है। देखो ये डॉक्टर कहते हैं कि इंसानों में कोई डिजीज एक मर्तबा पैदा हो गई वो खत्म नहीं होती, उसके असरात दुनिया में बाकी रहते हैं, चाहे आम तौर पर वो बीमारी न रहे मगर उसके असरात रहेंगे। जैसे कायदा समझो, जो गुमराह फिरका पैदा हो गया वो अगर खत्म भी हो जाएगा तो ख्यालात बाकी रहेंगे, ख्यालात खत्म नहीं होंगे। तो आज भी मौतज़िला हैं, फिर इमाम अहमद के बाद मौतज़िला की अपनी तालीमात फलसफा यूनानी मुसलमान पढ़ते थे और अक़लियत का घोड़ा दौड़ाते थे और ये सिलसिला चलते रहते थे। फिर इमाम अहमद अलैहिर्रहमा के बाद ये फितना तो खत्म हो गया, लेकिन उसके बाद इमाम अहमद के मानने वालों में गुलू हो गया। उनके मानने वाले ये कहने लगे कि ये कुरान अल्लाह की सिफत कलाम है और कदीम है,
और ये जो अभी कारी साहब ने आपको सुनाया और आपने सुना, ये भी कदीम है। वो कहते हैं जिस कागज पर कुरान लिखा ये कागज भी कदीम है, जो जिल्द बनाई है वो जिल्द भी कदीम है। यहां तक पहुंच गए। ये इमाम अहमद के मानने वालों में गुलू पैदा हुआ और हजरत इमाम बुखारी अलैहि रहमा को जो निशापुर से निकाला गया है, फिर बुखारा से जो उनको निकाला गया है, वो इसी मसले की वजह से निकाला गया है। इमाम बुखारी जब निशापुर में पहुंचे तो बड़ा इस्तकबाल हुआ। सबक में किसी ने पूछा कि ये जो हम कुरान पढ़ते हैं और सामीन सुनते हैं, ये हादिस कदीम है। तो इमाम बुखारी अलैहि रहमा ने फरमाया, लफ्जी बिल कुरान मखलूक, मैं जो कुरान पढ़ रहा हूं ये कदीम नहीं है, ये तो अब अभी मैं पढ़ रहा हूं, तुम सुन रहे हो, ये कदीम नहीं है। लफ्जी बिल कुरान मखलूक, बस हनाबिला ने इमाम अहमद के बाद का दौर है। देखो इमाम अहमद अलैहि रहमा, इमाम बुखारी अलैहि रहमा इमाम अहमद के शागिर्द हैं हदीस में, और इमाम अहमद का इंतकाल हो चुका है सन 241 में। उसके बाद का ये दौर है, हनाबिला में गुलू पैदा हुआ, वो हर चीज को कदीम कहने लगे। वो कहते हैं जिस सियाही से कुरान लिखा वो सियाही भी कदीम। इमाम बुखारी ने कहा कि नहीं, ये सब चीजें कदीम नहीं है, अरे ये कागज तो अभी फैक्ट्री में बना है, ये परेश ने तो फलासन में छपा है, ये सियाही अभी बनी है, कैसे कदीम हो जाएंगे। कुरान अल्लाह का कलाम है, कदीम है, मगर ये सब चीजें कदीम नहीं है, मखलूक है। कारी जो पढ़ता है फरमाया कि मैं जो पढ़ू ये मखलूक है, ये कदीम नहीं है। मगर हनाबिला गुलू करते करते इतना दूर पहुंच गए थे कि उन्होंने कहा नहीं, इस काफिर को निकालो यहां से। वो भी निशापुर से निकाले गए, बुखारा से भी निकाले गए। जब बुखारा पहुंचे तो निशापुर में जो उनके खसम थे टक्कर, वो मोहम्मद इब्ने याहिया गोहली रहमतुल्लाह अलैह थे, बहुत बड़े मुहद्दिस, उन्होंने वहां भी अमीर को खत लिखा कि काफिर तुम्हारे यहां आया, निकालो। तो बुखारा से भी वो निकाले गए। हालांकि इमाम बुखारी अलैहि रहमा ने जो बात फरमाई थी वो 100% सही थी, और यही बात इमाम बुखारी अलैहि रहमा से बहुत पहले इमाम अबू हनीफा अलैहि रहमा अपनी किताब में लिख चुके थे। इमाम अबू हनीफा अलैहि रहमा की एक किताब है अल-फिक्हुल अकबर। देखो इमाम अबू हनीफा का जमाना कौन सा है, सन 150 में इमाम अबू हनीफा का इंतकाल हुआ है और इमाम बुखारी का 256 में इंतकाल हुआ है। तो इतना पहले इमाम अबू हनीफा अलैहि रहमा अल-फिक्हुल अकबर में ये बात लिख चुके हैं कि कलाम होना बिल कुरान मखलूकुन, कि हम जो कुरान पढ़ते हैं ये हमारा पढ़ना और आपका सुनना ये मखलूक है, ये कदीम नहीं है, ये बात लिख चुके थे। मगर उस वक्त कोई हंगामा खड़ा नहीं हुआ था, क्यों, उस वक्त तो सादा फॉरम था, कोई मसला नहीं था। लेकिन अब जब ये हनाबिला में गुलू शुरू हुआ तो अब ये मसला बड़ा संगीन बन गया, और वही बात जो उन्होंने कही थी इमाम बुखारी अलैहि रहमा ने कही, तो चारों तरफ से उन पर हमले शुरू हो गए। हालांकि इमाम अहमद का मजहब उनका शागिर्द बेहतर जानता है बाप के लोगों से। इमाम अहमद ने जो कुरान के बारे में कहा था कि वो कदीम है मखलूक नहीं है, वो उसका क्या मतलब है, उसका मतलब इमाम बुखारी बेहतर जानते थे। और इमाम अहमद अलैहि रहमा इमाम आजम के शागिर्दों के शागिर्द हैं। इमाम शाफी के तो शागिर्द हैं, इमाम शाफी इमाम मोहम्मद के शागिर्द हैं, उसके अलावा दूसरे इमाम अबू हनीफा के शागिर्दों से इमाम अहमद ने पढ़ा है, इसलिए इमाम आजम ने जो लिखा था वो उनके सामने है। और इमाम बुखारी अपने उस्ताद का मजहब सही समझ रहे हैं और वो जो कह रहे हैं वो 100% सही है, मगर हनाबिला में इतना गुलू हो गया कि इमाम बुखारी का ये कौल उनको हजम नहीं हो। फिर जमाना आगे बढ़ा तो इसी के साथ
एक अल्लाह की दूसरी सिफत ज़ेर बहस आई। कुरान करीम में 7 जगह पर अर्रहमान अलल अर्शिस्तवा है, निहायत मेहरबान अल्लाह अर्श नशी है, अर्श नशी हुए, जैसे कहते हैं कि फला बादशाह मर गया, अब अर्श नशी तख्त नशी कौन है कि तख्त नशी फुला है। अर्श के माने भी तख्त के हैं, शाही तख्त के हैं। तो कुरान में 7 जगह पर यह आई है आयत के अल्लाह तख्त नशी होए, और किस सिया को सबाक में आई, एक आयत होती है उससे पहले भी कोई कलाम है, उसके पीछे भी कोई कलाम है, तो सिया को सबाक में समझा जाता है कलाम। सूरह यूनुस के पहले रुकू में है, وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر। अल्लाह वो हस्ती हैं जिन्होंने आसमान और जमीन को 6 दिनों में यानी 6 दौरों में पैदा किया। एक दिन ये दुनिया का दिन नहीं है 12 घंटे का, ये अल्लाह के यहाँ का दिन है, इसलिए मैंने दौर लफ्ज इस्तेमाल किया। एक दौर कितना बड़ा है अल्लाह जाने कितना बड़ा है। अल्लाह के यहां का दिन और यहां के दिनों में मुख्तलिफ शक्लें हैं। सूरह हामिम सजदा जो जुमा के दिन पढ़ते हैं उसमें है कि इन्ना यौमन इंदा रब्बिका का अल्फ सनत मिम्मा तउद्दून, यहां के 1000 ईयर अल्लाह के यहां का एक दिन, एक अंदाजा ये भी है। और सूर्य मारिज में है, तारुजुल मलाइकतु व रूह इलैहि फी यौमिन कान मिकदारुहु 50,000 सना, कयामत का दिन एक दिन है, कितना लंबा है 50,000 ईयर का है। तो ये जो जमीन और आसमान 6 दिनों में बने हैं, जाहिर है ये जो दिन है तो सूरज हुआ, जमीन हुई, तुलु गुरुब हुआ, तब ये दिन वजूद में आए। उससे पहले का जो दिन है तो वो तो अल्लाह के यहाँ का दिन है, वो दिन आज के दिनों के एतबार से कितना लंबा है अल्लाह जाने कितना लंबा है। इसलिए मैंने यानी करके दौर बढ़ाया कि 6 दौरों में अल्लाह ने आसमान और जमीन को बनाया। وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام फिर अल्लाह अर्श नशी हुए, ثم استوى على العرش يدبر الأمر, आसमान और जमीन पूरी कायनात का मैनेजमेंट अरेंजमेंट अल्लाह खुद कर रहे हैं, तख्त नशी वो हैं और मैनेजमेंट कर रहे हैं पूरी कायनात का। और रद्द करना है इन हिंदुओं पर, मुशरिकीन पर, उन्होंने अल्लाह के हुकूमत के डिपार्टमेंट बनाए हैं कि बारिश का खुदाई है, हवा का खुदाई है, दौलत का खुदाई है, हेल्थ का खुदाई है, सब डिपार्टमेंट बनाए। और मक्का मुशरिकीन ने मक्का ने भी यही कर रखा था, वो कहते थे कि एक बादशाह एक हुकूमत नहीं चला सकता, तो अल्लाह इतनी बड़ी कायनात के मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं। उन्होंने डिपार्टमेंट बना करके खुदा बनाकर सौंप दिए हैं। कुरान जगह जगह उसकी तरदीद करता है कि अल्लाह ने आसमान और जमीन को 6 दौरों में बनाया, फिर कोई मैनेजमेंट किसी को नहीं सौंपा, वो खुद अर्श नशी बने हैं और वही मामला का इंतजाम कर रहे हैं। ये अल्लाह की सिफत, अर्श पर बैठना, जमकर बैठना, अर्श नशी होना, ये सिफत जेरे बहस आ गई। ये बहुत बाद में जाकर जेरे बहस आई, बस ये 2 सिफतें जेरे बहस आई, अल्लाह की बेशुमार सिफतें। उनमें से पहले सिफत कलाम जेरे बहस आई और फिर ये सिफत इस्तिवा अल अर्श की सिफत में आई। अब दुनिया में कलाम की सिफत की बहस खत्म हो गई। अब दुनिया में कहीं भी अल्लाह की सिफत कलाम और ये कुरान मखलूक है या गैर मखलूक है, कदीम है, हादीस है, ये बहस दुनिया में है ही नहीं। और अब जो सारी दुनिया में हंगामा खड़ा कर रखा है वो अल्लाह के अर्श पर बैठने का मसला लेकर ये सलफ ही हंगामा खड़ा करते हैं। ये बात जब आपने समझ ली
तो अब उसके बाद आपको ये समझना है कि सलफ का क्या मजहब था इस दूसरे मसले में। सलफ में हजरत इमाम मालिक सुफियान सौरी, वो एक रिवायत में है हजरत उम्मे सलमा हुजूर की जौजा मुताहरा उम्मुल मोमिनीन, इन अइम्मा से देखो इमाम मालिक सुफियान सौरी ये इमाम अहमद से बहुत पहले हैं, उनसे पूछा गया है कि ये जो कुरान में इस तवा अलल अर्श आया इसका क्या मतलब है, तो सब ने एक जवाब दिए, सब ने कहा अल इस्तिवाउ मालूम वल कैफ मजहूल वल ईमान बिही वाजिबुन व सुआल अनहु बिदअ। लुगत में लैंग्वेज में इस्तिवा के क्या मानना है वो हर अरबी जानने वाला जानता है, जो भी अरबी जानता है वो जानता है, मैंने तर्जमा करके बतलाया आपको, जमकर बैठना अर्श नशी नशी तर्जमा है उसका, तो हर आदमी जानता है कि इस्तिवा के क्या माने, इस्तिवा अल अर्श के क्या माने अल इस्तिवा मालूम। और अल्लाह के अर्श पर बैठने की क्या शक्ल है अल कैफ मजहूल हमें नहीं मालूम। दुनिया में लकड़ी के तख्त पर या किसी और चीज के तख्त पर एक आदमी जमकर बैठता है जैसे मैं कुर्सी पर बैठा हूं, अगर अल्लाह का बैठना ऐसा कहोगे तो मुजस्मा या मुशब्बा बन जाओगे। तो अहलुस सुन्ना वल जमा ने इमाम अहमद से बहुत पहले बड़े बड़े अइम्मा से पूछा गया, उन्होंने कहा वल कैफ मजहूल, अल्लाह का तख्त नशी होना अर्श नशी होना कैसा हम नहीं जानते। वल ईमान बिही वाजिब, अल्लाह के अर्श इलाही पर तख्त अल्लाह के जमकर बैठने की जो भी कैफियत है बगैर जाने हम ईमान लाते हैं। देखो ईमान में सबसे पहला ईमान बिल गैब है, कुरान की पहली आयत में हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। गैब क्या है? गैब वो है अल्लाह ने हमें 10 सोर्सेस दिए हैं समझने के जानने के नॉलेज हासिल करने के 10 सोर्सेस दिए हैं, उसमें से देखना सुनना सूंघना चखना और टटोलना, ये 10 सोर्सेस तो हैं हवा से जाहिरा, और दूसरे 10 दिए हैं सोर्सेस हिस्से मुश्तरक, ख्याल वहम हाफिजा और कुव्वत मुतसर्रिफा, ये सारे खोपड़ी के अंदर भरे हुए हैं, जो हमारा भेजा है अंदर वो उसके डिवाइडेशन है, इतना हिस्सा ये सब तकसीम है हिस्से मुश्तरक, ख्याल वहम हाफिजा और कुव्वत मुतसर्रिफा। अब समझो जो भी चीज हमारे 5 हवा से जाहिरा के दायरे में नहीं आती वो गैब है, आंख से नहीं देख सकते हम उसे, कान से नहीं सुन सकते, नाक से नहीं सूंघ सकते, जुबान से नहीं चख सकते, बदन से उसे टच नहीं कर सकते, टटोल नहीं सकते, वो सब गैब है। अकल से समझ सकते हैं, दिमाग में जो 5 कुव्वतें हैं उनसे समझ सकते हैं, लेकिन हवा से जाहिरा के दायरे में वो नहीं आती, ये सब गैब है। ऐसी चीजें क्या हैं? जन्नत है, जन्नत की हूरे हैं, जन्नत के फल फ्रूट हैं, जन्नत की नेमतें हैं, जहन्नम है, जहन्नम का अजाब है, फरिश्ते हैं, अल्लाह हैं, अल्लाह की सिफात हैं, ये सब हमारे हवा से खमसा जाहिरा के दायरे में नहीं आती, बस ये सब गैब हैं। इन पर ईमान लाना है, किस बुनियाद पर ईमान लाएंगे? अल्लाह के रसूल ने जो सच्चे खबर देने वाले हैं मुखबिर सादिक की खबरों पर एतमाद करके, आपको जन्नत भी माननी है, जहन्नम भी माननी है, फरिश्ते भी मानने हैं, अल्लाह की जो जो सिफात कुरान और हदीस में आई वो भी मानना है, सब मानना है,
तो उन्होंने कहा कि अर्श इलाही पर जमकर बैठना ये अल्लाह की सिफत है और अल्लाह की सिफत गैब है, लिहाजा उनको बगैर समझे मानना है, जन्नत को बगैर समझे मानना है, जहन्नम को बगैर समझे मानना है। थोड़ा बहुत तो समझेंगे हम, जन्नत को थोड़ा बहुत तो समझेंगे, जहन्नम को भी थोड़ा बहुत समझेंगे, कंप्लीट नहीं समझेंगे और मानना है। ऐसे अल्लाह की सिफात को थोड़ा बहुत तो समझेंगे लेकिन पूरी कैफियत नहीं समझ सकते और बगैर समझे मानना है। और उन्होंने कहा वो सवाल अनहु बिदअ, ये जो तुम पूछ रहे हो कि अल्लाह के अर्शे इलाही पर जमकर बैठने की क्या कैफियत है, ये सवाल ही तुम्हारा बिदअत है, क्योंकि ये आयतें आज नहीं उतरी और एक आयत नहीं सात आयतें हैं कुरान में। तमाम सहाबा ने, किसी सहाबी ने हुजूर से नहीं पूछा, किसी सहाबी ने कि अल्लाह अर्शे पर जमकर किस तरह बैठे हुए हैं, किसी सहाबी ने नहीं पूछा। आज तुम क्यों पूछ रहे हो, ये तुम्हारा पूछना बिदअत है। ये जवाब दिया था सभी ने, सलफ इमाम मालिक ने भी, इमाम सुफियान सौरी ने भी, इमाम फला ने भी, सब ने यह जवाब दिया था। कली सिवा मालूम बल कैफ मजहूल वल ईमान बिही वाजिब व सवाल अनहु बिदअ। लेकिन जब मुअतज़िला ने यह मसला छोड़ा ही नहीं अल्लाह की सिफात का, और हनाबिला में गुलू होता चला गया, तो अब बड़ी मुश्किल पेश आ गई। मुअतज़िला ने कभी नहीं छोड़ा और मुअतज़िला गुलू करते, हनाबिला गुलू करते चले गए। अब आज आप मुसलमानों को कैसे समझाएंगे कि कागज भी कदीम है और स्याही भी कदीम है, प्रिंट भी कदीम है, और ये कारी साहब कुर्सी पर बैठकर पढ़ रहे हैं ये भी कदीम है, और लोग सुन रहे हैं ये भी कदीम है, ये कैसे गले उतारोगे कैसे किसी। हनाबिला जिस तरह से इस मसले को लेकर आगे बढ़ गए थे ये समझाना नामुमकिन था। तो फिर इराक में हजरत इमाम अबुल हसन अशरी रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए, और मावरा अन्नहर में हजरत अबू मंसूर मातुरीदी पैदा हुए। देखो आजकल तो दुनिया में डिवाइडेशन हो रहे हैं, बहुत पुराने जमाने में इस्लामी मुल्क दो हिस्सों में तकसीम था। एक एक नहर है, दुनिया के नक्शे को देखोगे तो वो नहर अफगानिस्तान, वहां से आगे बढ़कर रूस में उज़्बेकिस्तान ताजिकिस्तान में होकर के रूस में एक बहीरा है उसमें जाकर गिरती है, और उस नहर के किनारे पर तिर्मी शहर आज भी है, उसको अरबी में नहर जैहून कहते हैं। इस नहर से नॉर्थ में जो थे वो मावरा अन नहर कहलाते थे, और इससे साउथ में जो थे वो सब इराक कहलाते थे। पुराने जमाने का डिवाइडेशन था। तो इधर इराक में इमाम अबुल हसन अशरी पैदा हुए, उधर अबू मंसूर मावरा नहर में इमाम अबू मंसूर मातुरीदी पैदा हुए, और ये इमाम अबुल हसन अशरी रहमतुल्लाह अलैह जो हैं, ये पहले खुद मुतजिली थे। खुद इमाम अबुल हसन अशरी रहमतुल्लाह अलैह पहले मुतजिली थे, फिर उसमें से तौबा करके अहले सुन्ना में आए, तो घर के सारे भेदों से वाकिफ हैं, मुतज़िला की सारी बातों से वाकिफ हैं। तो इधर इन्होंने मुतज़िला को मुकाबला शुरू किया और वहां अबू मंसूर मातुरीदी ने मुकाबला शुरू किया। अब हनाबिला जिस तरह से मसले को लेकर चले जा रहे थे, गुलू करके जहां तक पहुंच गए थे, उसे तो मसला समझ में आने वाला नहीं था। तो इन्होंने दोनों ने क्या किया, इन्होंने ये किया कि अगर आप अल्लाह की इन सिफात की कोई मुनासिब मतलब नहीं बयान करेंगे, मुनासिब तावील नहीं करेंगे, तो ये जो हनाबिला थे तो सारी दुनिया को गुमराह करके छोड़ देंगे। तो उन्होंने ये कहा कि अल्लाह की इन सिफात का मतलब हम नहीं जानते, लेकिन यानी करके उन्होंने मतलब बढ़ाया। उन्होंने कहा कि तख्त अर्श नशी होने का मतलब यह है कि कायनात का कंट्रोल अल्लाह ने संभाला।
ये जो ज्ञानी करके कहा कि कायनात का कंट्रोल अल्लाह ने संभाला, इन हनाबिला ने कहा, इन सलफिया ने कहा, ये शिर्क है और कुफ्र। बस ये कहो अल्लाह तख्त पर बैठे हैं, अल्लाह तख्त पर बैठे हैं, अल्लाह तख्त पर बैठे हैं, भाई यही रटो। इन्होंने कहा कि नहीं, अगर इस तरह से कहोगे तो जो बेपेंडे के लोटे हैं वो लुड़केंगे। ये जहन रोक लेना, हम नहीं जानते, यहां तक जहन रोकना बहुत मुश्किल है। जो दीन पक्का दीन का है और दीन का मिजाज जानता वो तो रोक लेगा, लेकिन ये एजुकेटेड नहीं रोक सकते, ये अकलियत पसंद नहीं रोक सकते। या तो मौत तला तक जाएंगे कि अल्लाह की सिफात है ही नहीं, या मुशब्बेहा तक जाएंगे कि अल्लाह का तख्त पर बैठना इंसानों के बैठने की तरह है, या वो मुजस्समा की तरफ जाएंगे कि अल्लाह का भी जिस्म है, जैसे जिस्म वाला बैठता है अल्लाह भी बैठते वहां जाएगा, और वो गुमराहियां हैं। लिहाजा मुनासिब तावील करो, यकीन के साथ नहीं, दर्जे एहतमाल में कहो कि अल्लाह के तख्त पर बैठना, इसे मानो कि तख्त अर्श है। कुरान करीम में जगह जगह पर अर्श अजीम का जिक्र है, अर्श मानो, अल्लाह का अर्श पर जो इस्तिवा है जमकर बैठना इसे भी मानो, मगर ये मत कहो कि हम नहीं जानते कि इस्तिवा अर्श का क्या मतलब। ये कहो कि हम नहीं जानते तो ये जानने की कोशिश करें। तो पूछे कि क्या मतलब है अल्लाह के अर्श पर जमकर बैठने का, तो कहो उसके पर जमकर बैठने का मतलब ये है कि अल्लाह ने 6 दिन में कायनात पैदा करके सारी कायनात का कंट्रोल खुद संभाला। जैसे कि एक बादशाह मरता है तो दूसरा बादशाह अर्श पर बैठता है, तो अर्श पर बैठने का ये मतलब थोड़ी वहां चिपक जाता है, हर वक्त बैठा रहता है। अरे अर्श पर बैठना एक मुहावरा है, और उस मुहावरे का मतलब ये है कि मुल्क का इंतजाम वो संभालता है। तो इस आयत करीमा का भी मतलब ये है कि रात के इतने हिस्से पर अल्लाह समाए दुनिया पर उतरते हैं, मानो समाए दुनिया है, अल्लाह का उतरना भी अल्लाह की सिफत है, वो भी मानो है, मगर कोई पूछे कि अल्लाह कैसे उतरते हैं तो ऐसा मत कहो कि हम नहीं जानते, क्योंकि ऐसा कहोगे तो वो उनका जहन नहीं रुकेगा, वो बीमार जहन है, वो कुछ ना कुछ सोचेगा। लिहाजा कोई पूछे कि अल्लाह के उतरने का क्या मतलब है, तो कहो कि अल्लाह के उतरने का मतलब ये है कि रात के इस हिस्से में अल्लाह की इनायतें, अल्लाह की तवज्जोहात मखलूक की तरफ मुतवज्जे होती। तो अब वो आगे सोचना छोड़ देगा। ये अशायरा और मातुरिदिया ने मोतजिला के फैलाए हुए फितने पर कंट्रोल करने के लिए कावील का दरवाजा खोला, और ये भी उसी जमाने के हैं। देखो इमाम अहमद, उनका इंतकाल 241 में हुआ है। इमाम अबुल हसन अशरी रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल 303 में हुआ है, और अबू मंसूर मातुरिदी का इंतकाल 333 में हुआ है। ये सब एक ही जमाने के हैं। तो हजरत इमाम अहमद अलैहि रहमा से जो इल्म कलाम में मसलक चला और जिसमें हनाबिला ने गुलू कर दिया, वो सलफियत नाम हो गए। और अबू मंसूर मातुरिदी से जो चला वो मातुरिदियत हो गया, इमाम अबुल हसन अशरी से जो चला वो अशरियत हो गया, और सब एक ही मसले की वजह से ये सब फिरके वजूद में आए। वो जो अल्लाह की सिफत कलाम वो तो पीछे चली गई, और वो अब जेरे बहस भी नहीं रही, कहीं कहीं कोई उस मसले को उठाता है। उस मसले की भी अशायरा और मातुरिदी ने तावील की। क्या तावील की? देखो बहुत बारीक है बात। अभी काजी साहब ने पढ़ा, आपने सुना, क्या सुना आपने? अल्लाह का कलाम सुना, अल्लाह का कलाम क्या सुनोगे? ये फला कारी साहब का पढ़ना आपने सुना, तो आपने सुना कारी साहब का पढ़ना। कारी साहब ने क्या पढ़ा? अल्लाह का कलाम पढ़ा। उसके बाद आगे सोचो, क्या अल्लाह के कलाम बस सिर्फ ओनली ये कुरान ही अल्लाह का कलाम है? देखो मैं मुतकल्लिम हूं, मेरे पास अल्लाह ने मुझे बोलने की ताकत दी है, मैं पूरा रमजान बकता ही फिर रहा हूं, तो आज की जो तकरीर है कोई यही मेरा कलाम थोड़ी है? आज की जो तकरीर कर रहा हूं यही मेरा कलाम थोड़ी है? मेरे अंदर बोलने की एबिलिटी है, उस एबिलिटी से ये बोला हूं। लिहाजा अल्लाह का कलाम ये सिर्फ कुरान नहीं है। आपने जो सुना कारी साहब की सुना,
قاری صاحب کا پڑھنا اللہ کے کلام قرآن پر دلالت کرتا ہے اور اللہ کا کلام قرآن اللہ کی صفت کلام پر دلالت کرتا ہے یہ بہت باریک بات ہے پتہ نہیں سمجھ رہے یا نہیں سمجھ رہے بہت نہیں سمجھتا آسانی سے سمجھ سکو گے کہ آپ جو سن رہے ہیں وہ اللہ کا کلام نہیں سن رہے کرسی پر بیٹھے ہوئے قاری صاحب سے پڑھ رہے تھے آپ ان کا کلام سن رہے ہیں اللہ کا کلام نہیں سن رہے مگر یہ قاری صاحب کا جو پڑھنا ہے یہ اللہ کے کلام پر دلالت کرتا ہے اور یہ اللہ کے کلام پر دلالت نہیں کرتا یہ قرآن کریم پر دلالت کرتا ہے اور اللہ کا کلام صرف قرآن نہیں ہے اللہ کی تو صفت کلام ہے کلم اللہ موسیٰ تکلیمن موسیٰ علیہ السلام نے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کھل کر بات چیت کی تھی وہ اللہ جانے کیا بات چیت کی تھی وہ یہاں تھوڑی یہ قرآن تھوڑی اس وقت تو قاری کا پڑھنا قرآن پر دلالت کرتا ہے اور قرآن کا قرآن کریم اللہ کی صفت کلام پر دلالت کرتا ہے بس یہ جو اللہ کی صفت کلام ہے یہ قدیم ہے اور اس سے نیچے جو کچھ ہے وہ سب حدیث ہے یہ اشاعرہ اور ماتوریدی نے سمجھایا تو اب یہ لوگوں کی سمجھ میں آئی بات ہے جیسے ہم مخلوق ہیں ہماری مخلوق کا وجود اللہ کی صفت خلق پر دلالت کرتا ہے تو ہم قدیم نہیں ہیں ہم مخلوق کا وجود میں آنا یہ صفت خلق دلالت وہ اللہ کی صفت خلق قدیم ہے اسی طریقے سے آپ جو قرآن سن رہے ہیں وہ قاری کے پڑھنے پر دلالت کرتا ہے یہ آپ سن رہے ہیں یہ بھی حدیث ہے قاری صاحب جو پڑھ رہے ہیں وہ بھی حدیث ہے اور قاری صاحب کا پڑھنا یہ قرآن کریم پر دلالت کرتا ہے اچھا قرآن کریم قاری صاحب کا پڑھنا آپ سنتے ہیں اس سے آگے کیا سنیں گے آپ تو قاری صاحب کا پڑھنا تو حدیث ہو گیا آپ کا سننا بھی حدیث قاری صاحب کا پڑھنا بھی حدیث لیکن قاری صاحب کا پڑھنا قرآن پر دلالت کرتا ہے اور وہ اللہ کا کلام ہے اس کو حدیث نہیں کہیں گے مگر یہ اللہ کی صفت نہیں ہے یہ اونلی قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے یہ جو اللہ کا کلام ہے قرآن یہ اللہ کی صفت کلام پر دلالت کرتا ہے یہ کلام نفسی تو معتزلہ اشاعرہ اور ماتریدیہ نے کہا کہ قدیم اللہ کی صفت کلام ہے جو کلام نفسی ہے اور اس کا ایک مظہر قرآن ہے اور یہ قرآن ہمیں نہ پڑھ سکتے ہیں ہمیں نظر نہیں آتا یہ قرآن نظر نہیں آتا پھر اس کلام کو حضور نے پڑھ کر سنایا تو حضور کا پڑھنا حدیث پھر اسے ورق پر لکھا تو یہ حدیث پھر اس کو جو قاری پڑھتا ہے یہ حدیث آپ سنتے ہیں یہ حدیث لیکن جو آخری سرا جائے گا قرآن پر اور قرآن سے بھی آگے جائے گا اللہ کی صفت کلام صرف قرآن نہیں ہے یہ تو اللہ کی صفت کلام کا ایک امیج ہے اور اصل صفت جو اللہ کی کلام ہے وہ اللہ کی صفت کلام وہ قدیم ہے یہ جو جس انداز سے انہوں نے سمجھایا وہ حنابلہ کے سلفیہ کے گلے نہیں اترا انہوں نے کہا یہ سب گڑبڑ کر ڈالی تم نے تم مشرک ہو گئے کافر ہو اور انہوں نے جو جس طرح سے وہ لوگ کرتے چلے گئے ہیں اس کو کون عقیدہ مانے گا وہ تو اول نمبر کا شرک ہے کہ کاغذ بھی قدیم اور سیاہی بھی قدیم اور پرنٹ بھی قدیم اور پڑھنے والا بھی قدیم اور کیسے قدیم ہو گئے سر چنانچہ ابن بطوطہ نے اپنے سفر نامے میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ وہ دمشق پہنچا جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے جامع مسجد گیا اس زمانے میں ایک ہی جگہ جمعہ ہوتا تو نماز کے بعد میں ایک صاحب تقریر کرنے کے لیے ممبر پر آ کر بیٹھے اور انہوں نے آواز کہنا شروع کی انہوں نے کہا وہی حدیث بیان کی کہ جب رات کا اتنا حصہ رہ جاتا ہے تو اللہ سمائے دنیا پر اترتے ہیں جب وہی حدیث بیان کی تو ایک نے پوچھا کئی فینزلو یہ کیوں پوچھا آج اگر کوئی مقرر یہ حدیث بیان کرتا تو مجمع میں سے کوئی نہیں پوچھتا اس وقت کیوں پوچھا یہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کا دور تھا اور انہوں نے یہ مسئلہ اچھال رکھا تھا صفات کا تو پوچھا کسی نے کئی فینزل تو وہ صاحب ممبر سے نیچے اتر کر آئے اور کہا کر رہے انزل اس طرح اللہ اترتے ہیں
इब्न बतूता लिखता है कि लोगों ने खूब पिटाई की, तो इब्न बतूता तो सही है, उसने लोगों से पूछा है कौन बेवकूफ है, तो लोगों ने कहा इब्न तैमिया है, लोगों ने कहा इब्न तैमिया है। ये वाक्य इब्न बतूता ने अपने सफरनामे में लिखा है और अंग्रेजी में, उर्दू में, अरबी में, सब में वो सफरनामा छपा हुआ है। इस पर लोगों ने एक एतराज किया, उन्होंने कहा कि इब्न बतूता जिस जमाने में दमिश्क पहुंचा है और जितने दिन वो ठहरा है उतने दिनों में इब्न तैमिया जेल में थे, ये वाक्य झूठा है, वो तो जेल में बंद है, ये वाक्य झूठा है, इब्न तैमिया ने घड़ा है। हालांकि ऐसा नहीं, देखो आज भी कोई आदमी कहे तो कहते हैं अरे कौन है नालायक, कहीं कादिया नहीं है, कादियानी 100 साल पहले मर गए, ये कहां से आया, कोई करे बात अरे ये कौन है, कहे मौदूदी, तो मौदूदी साहब तो बहुत साल हुए मर गए, ये कहां से मौदूदी आ गए। इसका साफ मतलब ये है कि उनके ख्याल से मुतासिर है, कादियानी के ख्याल से मुतासिर है, उसको कादियानी मौदूदी कहते हैं। इमाम इब्न तैमिया अगर जेल में होंगे तो ये आवाज जो कह रहा है वो इमाम इब्न तैमिया के ख्याल से मुतासिर है, तो लोगों ने कह दिया कि इब्न तैमिया है, या तैमी कहा होगा, लिहाजा वाक्य झूठा नहीं है। इब्न बतूता कितनी पूरी किताब में एक बात पर किसी ने उंगली नहीं रखी कि इब्न तैमिया ने यह गलत लिखा है, पूरे 2 जिल्दों की किताब है, एक बात पर किसी ने उंगली नहीं रखी, यही वाक्य क्यों झूठा लिख दिया उसने। बहरहाल ये वो सूरत यूं आगे बढ़ते चले गए, वो तो गलत था, उसको कौन सही कहेगा आज। और मोतजिला जो कहते थे वो भी गलत था, लेकिन अब सही बात कैसे समझाई जाए। सलफ के जमाने में जो बात समझाई जाती थी जिस तरह से, अब वो उस तरह से नहीं समझाई, हम नहीं जानते, हम नहीं जानते वाली बात नहीं चलेगी। अशायरा और मातुरिदिया ने मोतजिला की फैलाई हुई गुमराही पर कंट्रोल पाने के लिए उन्होंने ये तावील का दरवाजा खोला। अब सुनो आगे, मैं अशरी हूं, मैं मातुरीदी हूं और मैं सलफी भी हूं, क्यों इन तीन में कोई झगड़ा नहीं, ये तीनों अहले हक हैं। लेकिन आज के जो सलफी हैं वो अहले हक नहीं है, वो इमाम अहमद के बाद गुलू वाले ये सब सलफी ये अहले हक नहीं है। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह तक जो सलफ से मनकुल था वो सलफी मैं हूं, मातुरिदी भी मैं हूं, अशरी भी मैं हूं। देखो आपके दारुल देवबंद में तीनों मकतबे फिक्र एक साथ पढ़ाए जाते हैं निसाब में। इमाम तहावी अलैहि रहमा की एक किताब है अकीदतु तहावी, है बहुत पहले की, और वो सलफ के मसलक की तर्जमानी करती है, और ये जो सलफिया है ये भी उस किताब को पढ़ते हैं, शवाफ है, मालिकिया, हमदिला, नजदी, सलफी सब इसको पढ़ते हैं, इमाम तहावी की अकीदतु तहावी दारुल देवबंद के निसाब में वो भी है, सबसे पहले वो पढ़ाते हैं, फिर उसके बाद शरह अकायद पढ़ाते हैं। शरह अकायद का जो मतन है अकायदुन नसफिया, वो उमर नसफी रहमतुल्लाह अलैह मातुरीदी थे। फिर उसकी शरह लिखी है सादुद्दीन तफ्ताज़ानी रहमतुल्लाह अलैह, ने वो अशरी थे। तो मतन मातुरीदी का है, शरह अशरी की है, और ये मुस्तकिल किताब सलफी की है। तीनों मकातिबे फिक्र दारुल देवबंद में पढ़ाए जाते हैं, मालूम है तीनों बरहक हैं। अब इस मजमून को भी आप एक तरफ करें, फिर पीछे लौटो बिल्कुल शुरू में, ये तो इल्म कलाम की बहस लाया मैं, उम्मत में किस तरह से हुआ, अब मसाइल में आओ। आप जानते हैं कि मसाइल फिकहिया का बेज है, वो बेज क्या है उसमें इख्तिलाफ हो गया।
بس اگر بیس صحیح ہیں تو وہ فقہ صحیح ہے اور بیس غلط ہیں تو اس فقہ ہی غلط ہے. ہماری یہاں اصول فقہ کی کتاب پڑھاتے ہیں نور الانوار, نور الانوار کے بالکل شروع یہاں سے ہوتی ہے, اعلم ان اصول الشرع ثلاثۃ, کتاب اللہ و سنت رسولی و اجماع الامہ. والاصل الرابع, اس کو الگ کیا, والاصل الرابع القیاس المستنبط من هذه الاصول الثلاثه. فرمائے یہ بات جان لو کہ ان اصول الشرع, شریعت, شریعت یہ فقہ, فقہ کے اصول پرنسپل بیس تین چیزیں, اللہ کی کتاب, اللہ کے رسول کی سنت اور امت کی یونٹی اجماع, اور چوتھا پرنسپل وہ قیاس ہے جس کے ذریعے سے ان تین اصولوں میں سے مسائل نکالے جاتے ہیں. اب چلو آگے. سب سے پہلے ایک فرقہ پیدا ہوا, اس نے کہا حسبنا کتاب اللہ, بس ہمارے لیے قرآن کافی ہے, اس سے آگے ہم کوئی چیز نہیں مانتے. یہ فرقہ اہل قرآن کہلاتا ہے. بس یہ فرقہ جو صرف قرآن کو مانتا ہے اس کی فقہ برحق ہو سکتی ہے؟ وہ بیس تو وہ تین چیزیں ہیں, وہ تین میں صرف قرآن مانتا ہے, اب صرف قرآن میں سے جو فقہ تیار ہوگی وہ کیسے برحق ہو جائے گی؟ پھر آگے چلے, ایک فرقہ آیا اس نے کہا قرآن کے بعد حدیثیں بھی حجت ہیں, قرآن اور حدیث بس, اس سے آگے کوئی چیز نہیں. دوسرے فرقے نے کہا کہ نہیں قرآن کے بعد حدیث نہیں سنت, اور حدیث اور سنت کا فرق میں نے سمجھایا. انہوں نے کہا حدیث حجت نہیں, حدیثوں میں تو طرح طرح کی حدیثیں, سنت حجت, دینی راہ حجت ہے. تو یہ ہوئے اہل الحدیث اور یہ ہوئے اہل السنہ. پھر نمبر تین اہل الحدیث نے کہا نمبر تین کچھ نہیں, اہل السنہ نے کہا نمبر تین اجماع امت بھی حجت ہے, لہذا ان کا نام ہوا اہل السنہ والجماعہ, اور وہ وہی رہ گئے جو اہل القرآن وہی رہ گئے, اہل السنہ وہی رہ گئے. تو جو صرف قرآن کو بیس مانتے ہیں انہوں نے جو فقہ تیار کی وہ حجت نہیں ہے. تو جو حدیث قرآن کے ساتھ حدیث کو حجت مانتے ہیں سنت نہیں, انہوں نے جو فقہ تیار کی وہ بھی حجت نہیں. اور جب آگے وہ اجماع نہیں مانتے, قیاس نہیں مانتے, تو وہ حدیث بھی ہے حدیث کا ظاہر, کیونکہ قیاس وہ مانتے ہی نہیں, لہذا ان کا نام پڑ گیا ظاہریہ, اور انہوں نے جو فقہ تیار کی اس کا نام ہوا فقہ ظاہری. تو یہ کیسے صحیح ہو سکتی, یہ فقہ جیسے فقہ ہو اہل القرآن صحیح نہیں ہو سکتا, فقہ ظاہریہ بھی صحیح نہیں ہو سکتا. پھر جب اجماع کا نمبر آیا تو ایک تو انہوں نے انکار کیا اور ایک شیعوں نے انکار کیا اجماع کوئی چیز نہیں. وہ کہ ان کو پریشانی ہے کہ اگر اجماع مانتے ہیں تو اسلام میں پہلا اجماع حضرت ابو بکر صدیق کی خلافت پر ہوا ہے, وہ ماننا پڑتا, وہ مان لیا تو شیعوں کے مذہب کی بنیادی ختم. تو انہوں نے کہا اجماع ہی کوئی چیز نہیں. پھر انہوں نے کہا حدیث سنت کا وہ فرق نہیں جانتے, وہ کہتے ہیں تمہاری یہ حدیثیں تمہاری گڑی ہوئی ہیں, ہماری حدیثیں جو ہماری کتابوں میں وہ حجت ہے, وہ ہماری کتابوں کی حدیثیں مانتے ہی نہیں, ان کی حدیث کی کتاب الگ ہے, اس نے اپنی حدیثیں انہوں نے الگ کر رکھی. لہذا اب ان شیعوں کی جو فقہ تیار ہوئی, دو فقہیں ان کی تیار ہوئی, فقہ جعفری اور فقہ زیدی, یہ دونوں کیسے حق ہو جائیں گے جب بیس ہی صحیح نہیں؟ تو اور اہل السنہ کی جو فقہ تھی وہ فقہ چار حصوں میں بٹی, حنفی فقہ, شافعی فقہ, مالکی فقہ, حنبلی فقہ, یہ تینوں برحق ہیں, کیونکہ یہ تین چاروں ائمہ قرآن کو مانتے ہیں, اس کے بعد سنت کو مانتے ہیں حدیث نہیں, پھر اجماع امت کو مانتے ہیں, اور پھر ساتھ میں قیاس کو بھی مانتے ہیں. قیاس کیا ہے؟ قیاس ہے ڈوئی, بڑا چمچا دعوت کی, تین ڈیگے پکائی,
قورمہ پلاؤ اور زردہ گرم گرم بریانی. مہمان بیٹھ گئے نکالو تو ڈوئے لاؤ بھی چمچہ لاؤ. یہ چمچہ قیاس اس چمچے سے ڈیگ میں ڈال کر نکالیں گے جس میں سے ڈال کر نکالیں گے اس میں ڈال کر رکھے مہمانوں کے سامنے رکھیں گے. اور اگر آپ نے باتیں کر رہے کسی سے اور ڈیگ میں چمچہ ڈالا اور لا کر بھرا اور وہ ڈیگ میں گیا ہی نہیں چمچہ نیچے سے مٹی بھر کر کے لایا تو یہ ہے اول من قاس قاس ابلیس. جو پہلا قیاس ابلیس نے کہا تھا اس کا چمچہ ڈیگ میں نہیں گیا تھا. اللہ نے حکم دیا تھا آدم کے سامنے سرنڈر ہو. اس نے کہا انا خیر منہ, میں آدم سے بہتر ہوں کوئی سجدہ کروں. تو اللہ کا حکم تھا سرنڈر ہو. وہ ڈیگ تھی, وہ اپنی نئی دلیل پیش کر رہا انا خیر منہ, میں ان سے بہتر ہوں. وہ ابلیس کا قیاس تھا. آج بھی کوئی قیاس کرتا ہے اور قرآن حدیث اور اجماع امت میں سے مسئلہ نہیں نکالتا, اپنی من مانی کرتا. ماڈرن اسلام, آج کل کچھ لوگ ہیں ماڈرن اسلام, وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو اسلام ہے یہ جو فقہ ہے یہ تو اونٹوں کے زمانے کی ہے, اب نیا زمانہ آ گیا ہے, ماڈرن زمانہ آ گیا ہے, یہ فقہ کیسے چلے گی آج, نیا ماڈرن فقہ نیا اسلام. مگر وہ اللہ کے بندے سوچتے نہیں کہ صحابہ اونٹوں کے زمانے کے تھے. بے شک نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اونٹوں کے زمانے کے تھے بے شک, لیکن یہ جو قرآن حدیث اور فقہ ہے یہ صحابہ کی ہے, حضور کی ہے, یہ تو اللہ نے نازل کی ہے. تو کیا اللہ بھی اونٹوں کے زمانے کے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ کہنا کہ یہ قرآن حدیث اور فقہ جو نکالے تو اونٹوں کے زمانے کی ہے, تو یہ جو فقہ نکالے تو قرآن و حدیث میں سے نکالی ہے, اپنے گھر سے تو نکالی نہیں. اور قرآن و حدیث صحابہ اور حضور کا ہے تو ٹھیک ہے, یہ حضرات اونٹوں کے زمانے کے ہیں, مگر یہ قرآن اور یہ حدیث تو اللہ نے نازل کی ہیں, کیونکہ اللہ بھی اونٹوں کے زمانے کے تھے. اتنی موٹی سی بات اللہ کے بندے سمجھتے نہیں. پھر دوسری بات سنو, ماڈرن اسلام تو کوئی ماڈرن نبی آئے گا اسی پر تو نازل ہوگا, یہ تو اونٹوں کے زمانے کا ہے سب. یہ تو قرآن بھی اونٹوں کے زمانے کا, حدیث بھی اونٹوں کے زمانے کی, فقہ بھی اونٹوں کے زمانے کا ہے. تو اب جو تم ماڈرن اسلام کہاں سے لاؤ گے؟ کوئی ماڈرن نبی پیدا ہوگا اور اس پر ماڈرن اسلام نازل ہوگا تو ماڈرن اسلام, اور نبی تو خاتم النبیین آ چکے, اب نیا نبی کہاں سے پیدا ہوگا؟ تو یہ ایسا سب ستا ہے, ایسا دھوکا ہے اپنے نفس کو دھوکا دینے کا. اصل کیا ہے؟ افرأیت من اتخذ الہہ ہوا. دیکھو اس نے اپنی خواہش کو خدا بنا رکھا ہے. یہ جو ماڈرن اسلام کا نعرہ ہے یہ خواہش کو خدا بنانا ہے کہ ہم جیسا چاہیں, ہم اسلام کا فالو نہیں کریں گے, اسلام ہمارا فالو کرے. ہم اسلام کا فالو نہیں کریں گے, اسلام ہمارا فالو کرے. یہ صورت حال ہے. تو اب یہ جو ماڈرن اسلام نکلے گا تو وہ قرآن اور حدیث میں سے نکلے گا؟ نہیں, ان کی کھوپڑیوں میں سے نکلے گا. یہ ماڈرن اسلام کا نعرہ لگانے والے ان کی کھوپڑیوں میں سے نکلے گا. آئی تھنک, میں ایسا سوچتا ہوں, تو یہ قرآن حدیث میں سے کہاں آئے؟ یہ تو ہماری کھوپڑیوں میں سے نکلا. بس اب اس سے جو فقہ تیار ہوگی وہ فقہ برحق ہوگی؟ اس سے جو مسائل مرتب ہوں گے وہ برحق ہوں گے؟ نہیں ہوں گے. بس ظاہریہ کی فقہ, زیدیوں کی فقہ, فقہ جعفری اور یہ ماڈرن اسلام والی فقہ, یہ سب غیر معتبر ہیں. فقہ ہیں صرف وہی معتبر ہیں, چار ہیں. کیوں؟ ان کے جو بیز ہے وہ بیز صحیح ہے, وہ تین دیگے ہیں. اور قیاس, وہ قیاس جو دیگوں میں سے نکالے ہیں اس کو کیسے غیر معتبر کہو؟ اگر ان دیگوں میں سے جو چمچے نے نکالا ہے وہ غیر معتبر ہے تو کہو یہ تینوں دیگے بھی غیر معتبر.
حول ولا قوة الا بالله. قرآن کو کون غیر معتبر کرے گا, حدیث کو کون غیر معتبر کہے گا, اجماع امت کو کون غیر معتبر کرے گا؟ اور جب مجتہد نے قیاس کر کے انہی میں سے نکالا ہے, انہی میں سے نکالا ہے, تو قیاس غیر معتبر کیسے ہوگی؟ بس اب سمجھ لو, دو سلسلے ہوئے, ایک عقائد کا جس میں برحق تین ہے, اشاعرہ, ماتریدیہ اور امام احمد تک کے سلفیہ, آج کے سلفیہ نہیں, یہ تو امام احمد کے بعد جو غلو شروع ہوا تھا وہ سلفیہ ہیں. لہذا اشاعرہ, ماتریدیہ اور سلفیہ, اور یہ اشاعرہ, ماتریدیہ, امام احمد ایک ہی زمانے کے ہیں, یہ تین برحق ہیں. اور اس کے علاوہ جو 72 فرقے اسلام میں پیدا ہوئے ہیں سب گمراہیاں ہیں. اور فقہ میں 4 برحق ہیں, اور جس کو یہاں علماء بھی ہیں, جس کو حوالہ دیکھنا ہو, علامہ سید احمد تحتاوی رحمت اللہ علیہ نے در مختار کی جو شرح ہے حاشیۃ التحتاوی علی در, اس میں صاف صراحتاً اس کی سراحت کی کہ 4 ائمہ کے فالوورز ہی برحق ہیں, ان کی فقہیں ہی برحق ہیں. اور حضرت تھانوی قدسہ سرہ کی یہ کتاب ہے مئت دروس, 100 لیسن, اس میں ایک پورا لیسن اس پر ہے, ایک سب درس اس پر ہے کہ اہل حق صرف یہ 4 ائمہ کے ماننے والے ہیں. تو عقائد میں 3 برحق اور مسائل میں 4 برحق, یہ دونوں برحق جمع ہوں تو کمپلیٹلی برحق. ادھر اشعری ہو, ماتریدی ہو یا سلفی ہو, سلفی میں دھوکہ نہیں کھانا چاہیے. آج کے سلفیوں کو نہیں کہہ رہا میں, امام احمد تک جو سلفیت تھی اس سے اوپر, وہ سلفی ہوں, اشعری ہوں یا ماتریدی ہوں, اور ادھر سے حنفی ہوں, شافعی ہوں, مالکی ہوں یا حنبلی ہوں, تو کمپلیٹلی برحق. اور اگر ایک طرف سے تو اہل حق ہیں, ایک طرف سے گمراہ ہیں, کریلا نیم چڑھا. ادھر سے تینوں میں سے کچھ بھی نہیں, اور ادھر سے حنفی ہے, جیسے علامہ جار اللہ زمخشری معتزلی تھے, لہذا وہ مشری بھی نہیں, ماتریدی بھی نہیں, سلفی بھی نہیں, معتزلی ہیں, اور فقہ میں حنفی تھے, لہذا کریلا نیم چڑھا ہے. ایسے ہی سمجھو, یہ جتنے سلفی ہیں یہ سب سعودیہ میں پیٹرول نکلنے سے پہلے سب اشعری تھے. یہ ہندوستان کے سارے سلفی, انہوں نے اپنے قلم سے اپنے آپ کو اشعری لکھا ہے, مگر سعودیہ میں پیٹرول نکلا ہے تو اب یہ ہو گئے سلفی, تو چلو بن جاؤ سلفی. لیکن ادھر تو ظاہری ہیں, چلو ادھر سلفی ہو گئے, اہل حق میں سے ہو گئے, فرضی چلو سلفی, مگر ادھر تو 4 فقہ میں سے نہیں ہے, ظاہری ہیں, تو کریلا نیم چڑھا. اس کی تھوڑی تفصیل یہ ہے کہ یہ جو ہندوستان کے جو غیر مقلدین تھے وہ سلفی کب سے بنے, کیوں بنے؟ ابھی میں نے بتلایا تھا کہ امام ابو الحسن اشعری اشعریہ کے امام ہیں, وہ شافعی تھے. تو دنیا میں جتنے شواف ہیں وہ اشعری ہوتے. اور ابو منصور ماتریدی رحمت اللہ علیہ حنفی تھے, بس دنیا میں جتنے حنفی ہیں سب ماتریدی تھے. اور سلفیت امام احمد سے چلی ہے, امام احمد سے حنبلیت بھی چلی ہے, سلفیت بھی چلی ہے, تو دنیا میں جتنے حنبلی ہیں وہ سلفی ہوں گے. تو سعودیہ میں جو نجدی ہیں, سعودیہ کی گورنمنٹ, وہاں کے لوگ ہیں, وہ سب حنبلی ہیں, فقہ میں حنبلی ہیں, علم کلام میں سلفی ہیں, علم کلام میں سلفی ہیں اور فقہ میں حنبلی ہیں. اب وہاں نکل آیا پیٹرول, تو اب یہ ہندوستان کے غیر مقلدوں نے اپنے آپ کو سلفی لکھنا شروع کر دی, حالانکہ اب تک وہ اشعری تھے. کیوں؟ وہ سلفی ہیں, وہ حنبلی اور سلفی ہیں, تو ان سے ڈانڈے ملائیں گے تو وہاں سے ریال ملیں گے, ورنہ کیسے کام چلے گا. ایک لطیفہ سنو, بہت دیر ہو گئی, ایک لطیفہ سنو.
1981 में पहली मर्तबा में हज को गया तो बॉम्बे के मेरे एक दोस्त थे, हम दोनों हमारी दोनों घर वालियां, हमारा चार का हमने ग्रुप बनाया, एक कमरा लिया मक्के मुकर्रमा में। हमने अपनी दोनों ने मिलकर बीवियों से कह दिया कि देखो तुम्हें लड़ना नहीं आपस में, क्योंकि हज के मौके पर अगर लड़ाई हो गई जिंदगी भर रहेगी, खत्म नहीं होती, और हज में अगर मिला पर मोहब्बत हो गई तो जिंदगी भर मोहब्बत रहती, तजर्बा है। तो हमने उनसे कहा तुम्हें लड़ना नहीं, और ये कहा कि देखो लड़ाई होती है दो ही मसलों में, खाना पकाने में और बर्तन धोने में, बस अगर तुम्हारा जी न चाहे तो हमसे कह दो, खाना हम पका देंगे, बर्तन हम धो देंगे। वो हमने हाथ नीचे कर लिया, उनका हाथ ऊपर कर दिया। खैर गाड़ी चलती रही, एक दिन दोनों ने एका किया और दोनों ने हमसे कह दिया हम आज खाना नहीं पकाएंगे। उन्होंने सोचा कि दोनों जानते तो नहीं खाना पकाना, देखो क्या करते। तो दोनों ने कह रहे हम खाना नहीं पकाएंगे, तो हमारे दोस्त थे आदम भाई, उन्होंने कहा मलसाब क्या करेंगे। अरे मैंने कहा अभी मैं करता हूँ, चलो नीचे उतरो। बाजार गए, वहां लंबे लंबे पाव मिलते हैं, एक आदमी एक ही पाव खा सकता है, चार पाव लिए, हम चार थे। अब मक्के की मुर्गी का तो हाल अल्लाह बेहतर जानता है, तो मैंने कहा मछली का डिब्बा लो, खोल करके गर्म करके आधा उनको देंगे आधा हम खा लेंगे। अब जो मछली का डिब्बा खरीदने गए तो उस पर लेबल लगा हुआ है अल मजबूह अला तरीकतिल इस्लाम, इस्लामी तरीके पर जबा किया हो। मछली के डिब्बे पर ये लेबल लगा हुआ है। तो हमने दुकानदार से पूछा कि भी महादा ये क्या चक्कर है, तो उसने अपने मुल्क की लाज रखने के लिए ये कहा कि ये कस्टम में गधे बैठे हुए हैं, मसले वसले जानते नहीं है, उनको ये आर्डर है कि खाने का गोश्त के कबील की कोई चीज जबीहा के बगैर ना आए यहां, तो अब अगर ये मछली पर लेबल नहीं लगाएंगे तो कस्टम वाले मुल्क में आने नहीं देंगे, इसलिए बेचारों ने ये लेबल लगा करके डिब्बे भेजे हैं ताकि कस्टम वाले गधे आने दें। ये उसने तावील की और उसने जो भी अपने मुल्क की लाज रखी है। मुझे तो इस लतीफे में यह समझाना है कि कभी मछली के डिब्बे पर यह लेबल होता है अल मजबू अला तरीकतुल इस्लाम, तो ये सब अल मजबू अला तरीकतुल इस्लाम है, ये आज के सलफी वहां सऊदीया में पेट्रोल निकला और वो तो ओरिजिनल सलफी है, क्योंकि इमाम अहमद से हम्बलियत भी चली और इमाम अहमद से सलफियत भी चली, और ये तो कल गुजिश्ता तक अपने हर उनका आलिम अपने आप को अशरी लिखता था। मातुरीदी कभी नहीं रहे, क्यों? हनफिया के साथ उनकी अल्लाह वास्ते की दुश्मनी है अजल से अब तक। हनफिया से इन सलफिया नहीं, ये जो गैर मुकल्लिदीन है हिंदुस्तान के या कहीं के भी, जो गैर मुकल्लिद होगा वो इनको इमाम अबू हनीफा से अल्लाह वास्ते की दुश्मनी। बस वो मातुरीदी तो हो नहीं सकते, और इमाम अबुल हसन अशअरी शाफी थे, और इनके डांडे फिका में मिलते हैं, शवाफी भी रफाइदन करते हैं, ये भी करते हैं, वो भी फातिहा पढ़ते हैं, ये भी फातिहा पढ़ते हैं, वो भी आमीन जैरन कहते हैं, ये भी आमीन जैरन कहते हैं, तो इल्म कलाम में भी अशरी बन गए। तो सारे अशरी अपने आप को लिखते थे, अब उन्होंने देखा कि अब तो सलफी बने बगैर रियाल नहीं मिल सकता, तो लेबल लगा दिया अल मजबू अला तरीकतुल इस्लाम। अब वो सऊदीया वाले बेचारे धोखे में पड़ गए, वो समझे कि ये भी हमारे जैसे हम सलफी जैसे ये सलफी हैं, अरे तुम हो तो सलफी हो रहे हैं, ये सलफी हो रहे हैं। तो असल मसला मैं ये समझा रहा था कि अहले हक कौन है, इधर तीन है इनमें से कोई एक हो, इधर चार है इनमें से कोई एक हो, दोनों जमा होंगे कंप्लीटली अहले हक है, और अगर इधर से अहले हक में है इधर से अहले बातिल में से है तो करेला नीम चढ़ा, या उसका बरक्स है तो करेला नीम चढ़ा, और इधर भी अहले बातिल में से है और इधर भी अहले बातिल में से है तो उसका कोई शुमारो कतार ही नहीं, इसका कोई शुमारो कतार नहीं, इधर भी बातिल में से है, इधर भी बातिल में से है,
इसलिए इस मसले को मैंने बतलाया कि आज जो है ये सलफियत गुलू वाली सलफियत, और दारुलूम देवबंद ने अपने निसाब में तीनों को जमा किया है। क्यों? तीनों बरहक हैं, वह तीनों बरहक कर तीनों पढ़ाओ कि फिका में भी चारों पढ़ाओ, चारों पढ़ाते हैं। दारुलूम देवबंद में चारों पढ़ाते हैं, जब हदीस पर बहस होती चारों इम्मा के अकवाल बयान करते हैं, किसकी क्या दलील है, किसका क्या जवाब है, सब कुछ बयान करते हैं। तो ये तीनों पढ़ाते हैं, इधर चारों जेरे बहस आते हैं। बस मेरे भाइयों सुनो, दो बातें आखिरी बात सुना रहा हूं, सुनो। मैं सबसे पहला सलफी हूं और मैं अशरी भी हूं, मैं मातुरीदी भी हूं, जो तीनों बरहक हैं। भाई ये किस तरह से दोनों जमा हो गए? देखो, अल्लाह की तमाम सिफात को मैं मानता हूं, जो कुरान और हदीस में आया है सब सिफात को मैं मानता हूं। कुरान में दो जगह आया है, अमिन तुम मन फी समा, मैं मानता हूं अल्लाह आसमान में है। और जब भी हम कहते हैं कि अल्लाह ने फरमाया तो उंगली ऊपर करते हैं, अल्लाह ने फरमाया जमीन की तरफ उंगली नहीं करते। मगर अल्लाह के आसमानों में होने की क्या कैफियत है मैं नहीं जानता। अल्लाह अर्श नशी है, अल्लाह का अर्श भी मानता हूं, अल्लाह के अर्श पर बैठने को भी मानता हूं, लेकिन कोई पूछे कि क्या कैफियत है मैं नहीं जानता। अल्लाह का चेहरा भी है मानता हूं मैं, अल्लाह का हाथ भी है मानता हूं मैं, अल्लाह की पिंडली भी है मानता हूं मैं, मगर कोई कहे कि कैसे मैं नहीं जानता। क्या ये तो है तंजीह मा तफवीद, यानी अल्लाह की मखलूक जैसा होने से पाकी बयान करो कि अल्लाह का हाथ हमारे हाथ जैसा नहीं है, अल्लाह का चेहरा हमारे चेहरे जैसा नहीं है, अल्लाह का तख्त पर जमकर बैठना हमारा तख्त पर बैठने की तरह नहीं है। ये तो हुई तंजीह। और मात तफवीद अल्लाह के हवाले करो कि कैसा हमें नहीं मालूम कैसा, अल्लाह अपनी सिफात को बेहतर जानते। ये है सलफियत। और असल हमारा मजहब यही है, उलमाए देवबंद का असल मजहब यही है। लेकिन बीमार जहनों को कंट्रोल में करने के लिए, वो बेपेंडे के लोटे इधर उधर लुढ़क न जाए, वो कुछ का कुछ अनाप शनाप सोचे न, तो मैं अल्लाह की सिफात की मुनासिब तावील यानि दर्जे एहतमाल में मतलब बयान करने को भी जायज कहता हूं। जरूरी नहीं, हमारा असल मजहब तंजीम आ तफवीद है। बस अगर कोई शख्स बयान करता है कि कयामत के दिन अल्लाह कुल्लु मन अलैहा फानिन वयबका वजह रब्बिका ذُلْ جَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, जमीन पर जो कुछ है खत्म हो जाने वाला है, और तेरे परवरदिगार जो ذُلْ جَلَالِ وَالْإِكْرَامِ है उनका चेहरा ही बाकी रहने वाला है। तर्जमा किया, फिर मैं कहूं यानी अल्लाह की जात बाकी रहेगी, तो ऐसा कहने में क्या आसमान टूट पड़ेगा। इसको मैं जायज समझता हूं, अशारा जायज कहते हैं, मातुरीदिया जायज कहते हैं, मैं भी जायज कहता हूं। अशारा और मातुरीदिया ऐसी तावील करने को वाजिब और फर्ज नहीं कहते, क्योंकि तावील तो फर्ज और वाजिब हो ही नहीं सकती। तावील तो दर्जे एहतमाल में मतलब होता है, वो तो फर्ज और वाजिब हो ही नहीं सकती, ज्यादा से ज्यादा जायज हो सकती। जिस दिन पिंडली खोली जाएगी यौमयुक्शफ अन साफिन, और लोगों को हुक्म दिया जाएगा करो अल्लाह को सजदा, वो युदाउन इला सुजूद, कला यस्तति उन सजदा नहीं कर सकेंगे। यानी जिस दिन अल्लाह की खास तजल्ली जाहिर होगी और लोगों से मैदान महशर में कहा जाएगा इस तजल्ली के सामने सजदा करो, जिन्होंने दुनिया में सजदा किया वो सजदा कर सकेंगे, और जिन्होंने दुनिया में अल्लाह को सजदा नहीं किया यानी कुफार, वो उस तजल्ली के जाहिर होने पर सजदा नहीं कर सकेंगे। कला यस्तति, अगर ऐसा मतलब बयान किया जाए तो सुनने वाले जो बीमार जहन है बस वही तक रुकेंगे, उससे आगे इधर उधर कुछ नहीं सोचेंगे। ऐसी तावील को हम जायज कहते हैं। तो खुलासा, बात का खुलासा यह है कि आजकल के जो सलफी हैं,
चाहे वो जाहिरी हों, गैर मुकल्लिद हों या सऊदिया वाले हम्बली सलफी हों, ये सब गुलू कर चुके हैं इमाम अहमद के बाद से, और वो गुलू करते करते यहां तक पहुंच गए हैं कि उनके यहां सारा अकीदे और सारे इल्म कलाम इन दो बातों में घुस गया है कि अल्लाह को अरशबर बैठा हुआ मानो, अल्लाह को आसमान पर उतरता हुआ मानो तो तुम मुसलमान हो, वरना तुम मुसलमान ही नहीं हो। इसलिए मेरे भाइयों, इस मसले को अच्छी तरह से समझो कि सलफियत ये थी और ये तीन इल्म कलाम में हक थे और ये चार हक हैं। क्यों? इनका एक नाम है अहलू सुन्ना वल जमा, ये चारों अहलू सुन्ना वल जमा नाम के तहत में है, इसलिए चारों है। पर जो भी अहलू सुन्ना वल जमा से खारिज है वो अहले हक में से नहीं है, और जो भी इन तीन में से खारिज है वो अहले हक में से नहीं है, और आज के सलफी इन तीन में से नहीं है, वो सलफी और थे, ये सलफी और है। ये सलफी नहीं है तो अल्लाह के लिए जिस्म मानने वाले, अल्लाह को मखलूक के मुशाबे मानने वाले, अल्लाह के लिए जहत मानने वाले, अल्लाह के लिए मकानियत मानने वाले हैं। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुरूद शरीफ पढ़ो भाई, दुआ करें। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام। या इलाह आलमीन, हमारी खताओं को माफ फरमा। या अल्लाह, हमें दीन हक समझने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, हक को हमारे लिए वाज़ह फरमा। या अल्लाह, हमारी हमें गुमराहियों से बचा, हमें राह रास्त पर मजबूत फरमा। आखिरत आखिरी सांस तक हमें सलफ के अकीदों पर मजबूत फरमा, और ए अल्लाह, खलफ ने जो उसमें गुमराहियां पैदा की उससे हमारी हिफाजत फरमा। ऐ मेरे मौला, हम आपसे हर वो खैर मांगते हैं जो तेरे हबीब ने मांगी, और हर उस शर से बुराई पनाह चाहते हैं जो तेरे हबीब ने चाही। या अल्लाह, हमारे इकट्ठा होने को भी खैर का बाइस बना और हमारे जुदा होने को भी खैर का बाइस बना। या अल्लाह, हमारी मगफिरत फरमा, हमारे माँ बाप की मगफिरत फरमा, और तमाम मुसलमान मर्दों की और मुसलमान औरतों की मगफिरत फरमा। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन।